Suprabhat, Namaskar, good morning, one and all. On behalf of Government of Maharashtra's Ismail Yusuf College, Mumbai, I, Dr. Sheetal Panchikar, Head, Department of History, welcome you all for the inaugural session of the International E-Conference on the theme Reciprocal Interfaces of Literature and Social Sciences, organized by Departments of Languages and Social Sciences. It gives me an immense pleasure to welcome the guest of honor of today's inaugural session, Honorable Professor Dr. Karuna Shankar Upadhyay, Head, Department of Hindi, University of Mumbai, Honorable Chief Guest Dr. Shankar Modak, former principal, Sydenham College, Mumbai. Respected Dr. Swati Wavhal Madam, principal, Ismail Yusuf College and convener of the e-conference. Keynote speaker, Dr. Heinz Wessler, Institute of Linguistics and Philosophy, University of Uppsala, Sweden. I also welcome all researchers, scholars, professors, teachers and students and all the people from intellectual fraternity, not just from India but from all corners of the world, who have joined with us today and participating in this 3 days international e-conference on the theme Reciprocal Interfaces of Literature and Social Sciences. Ladies and gentlemen, I request you all to please stand up for the national anthem. ॐ सहनावतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधितमस्तु मा विद्विषावहै ॐ शान्ति शांति शांति. This is a famous Shanti mantra. It means Om, may we all be protected, may we all be nourished, may we work together with great energy, may
our intellect be sharpened. May we not have mutually dispute. Om, let there be peace in me and in my environment. Ladies and gentlemen, while facing pandemic COVID-19 situation, we really need the strength and also the blessings of divine power. Goddess Saraswati is the goddess of art, music, knowledge and wisdom. Therefore, it is a tradition in Indian culture to take the blessings of Ma Saraswati whenever we start any educational program or function. So, we proceed next to Saraswati Vandana with lighting of the lamp. Ya kuntin tu tushare hare tavala ya shubhra vastra vrita ya veena var dand mandit kara ya shveta padmasana ya brahma chyut shankara praprativir daive sada bandita samam patu Saraswati Bhagavati nishesh jadya paha. Now, I request Srimati Trupti Sapkale Madam, Organizing Secretary of the Conference from Department of English, to introduce the dignitaries of today's inaugural function. As it is rightly said by Aristotle, well begin is half done, and we have begun our e-conference by two eminent personalities as guest of honor and chief guest for today's inaugural session. It is great honor for me to introduce and welcome our guest of honor for this beautiful morning, Professor Dr. Karunashankar Upadhyay. Is working in the capacity of head and chairperson, Department of Hindi, University of Mumbai. He has completed his doctoral research on Hindi poetry and Indian and Western poetics. He is not only an administrator, not only an academic, not only a researcher, but also a writer of great repute. He has published several works to his credit. Sarjana Ki Parak, Apratim Bharat, Adunik Hindi Kavita Me Kavya Chintan, Hindi Ka Vishwa Sandharva are some of his works that have critical acclaim and international recognition. His literary works have been agents of social change. He has published 12 books. His books have ignited fire in every heart, mind, and soul. He has contributed in the Encyclopedia of Comparative Literature. He is a research guide, and under his guideship, 30 research scholars have been awarded doctoral degree.
52 research scholars have been awarded MPhil degree. He has been conferred with various prestigious awards like Maharashtra State Hindi Literary Academy Baburao Vishnu Paradkar Award, Pandit Deendayal Upadhyay Best Teacher Award, Government of Maharashtra Mahavir Prasad Divedi Award for his contribution to academia. To inspire us, we have an eminent personality who has graciously accepted our invitation for the solemn e-conference. I extend our warm wishes to you, sir. Thank you, sir. I am absolutely delighted to present one of the best scholars, Professor Dr. Karuna Shankar Upadhyay. Thank you. Now, I would like to introduce an eminent personality and today's chief guest of honor. Nothing great will be achieved without great men. And men are only great if they are determined to do so, as it is rightly said by Charles de Gaulle. We have another gem of academia who is also one of the greatest minds of academia, Dr. Shankar Modak, who has completed his doctoral research in transport economics and human orientation science. He is a former principal of Sydenham College of Commerce and Elphinstone College. He has worked as Dean, Faculty of Commerce, Member, Executive Council and PhD Research Guide. He has been honored with a prestigious award by Government of Maharashtra, State Award for University Teachers in 1991. Dr. Modak is not only a scholar, not only an avid reader, not only a researcher, but also a powerful orator. He has written 4 research-based monographs, 14 books, over 22 research papers in reputed journals, and over 200 articles in periodicals. He had the privilege of presenting his research papers at international conferences held at Hamburg, Vancouver, Jakarta. He was an expert member of Maharashtra State Planning Board and had the opportunity of working as member of several committees of Government of Maharashtra and Government of India. At present, he is holding various important positions like coordinator of Devyani Vachanalaya Borivali, President Pasayadhan Sahitya Manch, Literary and Cultural Organization. He is an advisor of Inquest of Bharatiya Shikshan and Educational Quarterly. To embellish this occasion, we have immensely knowledgeable and experienced personality as today's chief guest. We are grateful to you, sir, for accepting our invitation. I'm extending my warm wishes to you, sir. I am very much delighted to present Dr. Shankar Modak as chief guest. Thank you. Thank you, Trupti Madam. Now I request Srimati Kalpana Pavaskar Madam, coordinator of the International E-Conference, to deliver a brief note about the conference. Good
A very good morning to all. I'm Kalpana Pavaskar, the coordinator of the conference. It's a great privilege to elaborate the theme of International E-Conference, Reciprocal Interfaces of the Literature and Social Sciences. The establishment of Ismail Yusuf College is led on the foundation of languages and social sciences. It has prolonged history of 90 years where the classical languages Sanskrit, Persian, Arabic and other Marathi, Urdu, Gujarati, Hindi, English along with the social sciences, history, philosophy, political science, economics, psychology, ancient Indian culture and Islamic studies bloomed and spread its fragrance far and wide. Therefore, on the occasion of 90th year's celebration, elect the theme of the conference Reciprocal Interfaces of the Literature and Social Sciences. Both the disciplines synchronize ground for the development of discipline of knowledge. It offers a comprehensive outlook to explore various aspects of the human life, a deep insight into the society, thinking in a varied perspective, enhancing knowledge and understanding. The exploration, innovation, expression, imagination, and passion are some of the qualities of humans that create a common bond to link together. Thus, languages and social sciences are the counterpart of each other. In the days of micro-specialization and blooming of the experts of the various walks of life, there is an urgent need of adopting the Renaissance spirit of interdisciplinarity in humanity to combat Herculean challenges in post-pandemic world. The subjectivity of human cannot be studied in isolation or it cannot be confined to singularity of one discipline. Therefore, the conference attempts to decipher of human life and its varied diversity by highlighting the innate relation between the different branches of the knowledge. The text, whether in written or oral form, of any branch of knowledge is often product of intra and inner conflicting social forces and structures which tries to govern the society. This conference is an egalitarian endeavor to deconstruct the discourse of positivism and to usher the new approach to create new temples of learning that will fulfill the deepest aspirations of humanity. The conference aims to explore the intricate relationship between literature and social sciences have with each other and to enhance and empower the process of research and pedagogy. The academicians, scholars, researchers, by the interaction will be encouraged to create avenue for the possible collaborative interdisciplinary research. The students, by their participation, enable to identify their potentials and develop the skills needed for the research. The expertise of this conference are renowned personalities nationally and internationally, intellectualize deeper insight into the past, the present, and the future prospect of these disciplines. I express my gratitude to all dignitaries, resource persons, and the participants for the overwhelming response. We hope this conference will provide a unique platform to ignite research, bringing various disciplines under one umbrella and has lasting impact. Thank you very much. And over to Dr. Sheetal Panchikar. Thank you, Kalpana Pavaskar, Madam. Respected Principal, Ismail Yusuf College, and convener of the International E-Conference, Dr. Swati Wavhal, Madam.
who is our inspiration, guide and mentor. She clubbed all of us on this one platform of International E-Conference. With her support and guidance, we are able to organize this International E-Conference. I request respected Principal Madam to give her welcome speech. Sarvanna Sasneha Namaskar. I welcome to the 3 days International E-Conference on Reciprocal Interfaces of Literature and Social Sciences, the respected chief guest for the conference, Dr. Shankar Modak, retired principal and well-known economist, and our guest of honor, respected Dr. Karuna Shankar Upadhyay, professor and head of the University Department of Hindi, University of Mumbai. We are fortunate and extremely pleased to have Dr. Shankar Modak as our chief guest for this inaugural function. Sir is the senior most retired principal from the government fraternity, and at the age of 90, he is here amongst us, still inspiring us through his warm words, work ethics, and is guiding us. I would like to share with you that I started my career as a lecturer in microbiology at Elphinstone College in the year 1990 when Dr. Modak was the principal of the college. Since then, Sir has been my guide, mentor, friend and philosopher. Dear Sir, I wish you a very long and healthy life and wish that you're always there to guide and bless us. I thank both our guests for accepting our invitation and gracing this occasion. I also extend my warm welcome to all the resource persons, participant researchers, academicians, students and faculty at Ismail Yusuf College. Ismail Yusuf College was established in the year 1930 and in the year 2020 on the occasion of the 90th foundation year. We are organizing a series of e-conferences and national webinars. Last week, we conducted our first e-conference in this series in the field of life sciences, which was a very successful event and was beneficial to all the participants. This e-conference in the Faculty of Arts has been organized by all the departments of languages and social sciences at Ismail Yusuf College. I'm extremely glad to mention that for this international e-conference, the response has been great and almost 1700 participants have registered for it. Dear participants, for your information, I would like to share a few things about Government of Maharashtra's Ismail Yusuf College. The college is affiliated to the University of Mumbai and it was established in the year 1930. And is the fourth oldest college in the city of Mumbai. The college was initially started as an arts college. The college is situated on a hillock just opposite to Jogeshwari station and has a huge campus of 54 acres. The campus is lush green with varied flora, especially the old and beautiful palm and banyan trees, variety of bird species dwelling these trees, rippling brooks as well as reptiles. We have junior college, undergraduate and postgraduate courses in all the three faculty, that is arts, science and commerce. The college is also a center for PhD in physics, chemistry, Urdu and Hindi. We also run 7 self-financing courses. We have almost 5,000 students studying these various courses. In the Faculty of Arts, we have 7 languages and 7 social science subjects being taught under one roof. Sir Mohammad Yusuf Ismail, a philanthropist, had donated 8 lakhs in the year 1918 for the construction of this college.
The constitution of the college mentions that the Islamic languages, that is Urdu, Arabic, Persian and Islamic studies, should be taught in the college. The college library has a special dedicated reading room and a large collection of books for these Islamic languages. Also, magazines and journals in Urdu and Arabic and Urdu daily newspapers are subscribed in the library. Besides, we also teach the other languages, Hindi, Marathi, English and Gujarati. We have research center in the college for Urdu and Hindi, and many students have successfully completed their PhD in these subjects and are working in teaching field in various schools and colleges. The famous Marathi writer and actor P.L. Deshpande is an alumnus of this college. In the subjects of social science, that is history, philosophy, psychology, political science, economics, ancient Indian culture and Islamic studies, we offer entire 6 units, which is desired by many students in order to gain knowledge and master their subject of interest. The college library is enriched with many rare books, and to name a few prominent ones are the book Through Congress Eye, written by Subhash Chandra Bose, then the Linguistic Survey of India, done in 1911, another rare book written by Sir Morris named Living with Lepchas, books written in Gujarati and novels of Saraswati Chandra and Gitanjali are our treasured assets. Besides these classic collections, we have an updated library with several new collections, periodicals, journals, newspapers in various languages, and endless databases. Besides this, our library is also enriched with music library, having musical instruments and audiovisual CDs and DVDs for music lovers and learners. Also, we have language library with software and CDs to learn not only English phonetics, but also software to learn languages like French, German, Spanish, Mandarin, and Japanese. Being a government college, the fee structure is very reasonable, attracting students from various stratas. The college has an excellent infrastructure and the best of teaching and learning facilities. We were re-accredited by NAC with an A grade in the year 2017 with a CGPA score of 3.14. The college takes special care of socially and economically underprivileged students by holding special remedial coaching and by conducting various skill development courses. We all are aware that education plays an important role in the development of students, and the progress of nation lies in aspirations of young minds. Besides empowering students with thorough knowledge of the subject, a focus is to be made on encouraging research interest in students. This e-conference will deal with the parallel journeys and interdependence of social sciences and literature under the umbrella term humanities. A learning and presentation platform will be provided to the participants with lectures of eminent scholars who will reflect upon critical and analytical developments in research. The various sessions and deliberations in this conference by eminent speakers would certainly enrich and inspire young minds. I wish to congratulate and appreciate all my faculty members who have put in their ideas and efforts and made this conference possible. I extend my best wishes to all the participants, and I hope that you shall greatly benefit from this conference. Finally, I wish to mention that you all take good care of yourself during the present COVID-19 crisis, and I pray that you all may remain safe and healthy. We have received almost 300 full-length papers and abstracts,
And now I announce that the souvenir and the abstract book for the conference is inaugurated. I wish the conference great success. Thank you, one and all. Thank you, madam. We have two distinguished guests with us today. Honorable Professor Dr. Karuna Shankar Upadhyay and Honorable Dr. Shankar Modak sir. I request today's guest of honor, Professor Dr. Karuna Shankar Upadhyay, Head Department of Hindi, University of Mumbai, to address the virtual gathering. मैं सबसे पहले इस्माइल यूसुफ महाविद्यालय जोगेश्वरी पूर्व के हिंदी विभाग द्वारा आयोजित इस वेब गोष्ठी की सफलता की कामना करता हूँ। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग स्वयं चाहता है कि साहित्य का जो अन्य विद्या शाखाओं के साथ संबंध है उस पर ज़्यादा से ज़्यादा चर्चा हो, उसे पाठ्यक्रमों में शामिल किया जाए। तो साहित्य का संबंध जो है वह अनादिकाल से ज्ञान विज्ञान के तमाम अनुशासनों से रहा है। वैदिक काल में विज्ञान दर्शन और साहित्य के बीच कोई भेद नहीं था। आज भी साहित्य जो है अंतः अनुशासनों द्वारा ही संचालित होता है। उसमें चाहे समाजशास्त्र हो, चाहे राजनीति शास्त्र हो, चाहे अर्थशास्त्र हो, चाहे दर्शन की बात हो, वह सब आती है। साहित्य एक ऐसा व्यापक विधान है, जीवन जगत समय और समाज का ऐसा पुनः सृजन है जिसमें न केवल पूरा विश्व समाहित है बल्कि विश्व की छोटी से छोटी और बारीक से बारीक घटनाएं भी उसमें आती हैं, उसके चित्रण के दायरे में आती हैं। इसलिए इसको माइक्रो और मैक्रो दोनों कहा जाता है। इसमें अंतर्दृष्टि भी होती है और विश्व सदृष्टि भी होती है। यह व्यक्ति के मन की सूक्ष्मता से भी चित्रण करता है और पूरे विश्व में जो कुछ घटित हो रहा है समग्र युग जीवन का भी चित्रण करता है। जैसे कोरोना संकट के इस दौर में भी हम देख रहे हैं बहुत बड़े पैमाने पर साहित्य लिखा जा रहा है। इसलिए इसको बृहद फल्कीय माइक्रो और गहन स्तरीय माइक्रो भी माना जाता है। साहित्य के साथ जब हम समाज की चर्चा करते हैं, समाजशास्त्र की चर्चा करते हैं, तो हम सब जानते हैं कि साहित्य का सृजन समाज के बगैर संभव नहीं है। साहित्य का निर्माण समाज में होता है, साहित्य समाज के लिए लिखा जाता है, साहित्य समाज में पढ़ा और उसका मूल्यांकन समाज में होता है, साहित्य समाज में ही टिका भी रहता है। लेकिन जब हम उसके मूल्यांकन की दृष्टि विचार करते हैं तो साहित्य के सृजन और मूल्यांकन दोनों ही दृष्टियों से समाजशास्त्र की अपनी भूमिका है। समाजशास्त्र के प्रतिमानों को आधार बनाकर जब हम साहित्य का विश्लेषण करते हैं तो साहित्य का जो तथ्य है, उसकी जो विषय वस्तु है, उसमें जो समाज की चिंता है, वह आती है। भारतीय काव्य शास्त्र में दो बहुत बड़े शब्द हैं, एक श्रेय है, दूसरा प्रिय है। ये दोनों मिलकर साहित्य के मूल्यांकन के लिए विश्वस्तरीय प्रतिमान प्रस्तुत करते हैं। श्रेय का मतलब है लोक कल्याण और प्रिय का मतलब है आनंद, अर्थात जो साहित्य लोक कल्याण की बात करता है, जन कल्याण की बात करता है, मनुष्यता के व्यापक मंगल का विधान करता है, वह साहित्य अमृतत्व का अधिकारी होता है। जो साहित्य मनुष्य मात्र को आनंदित करता है, हर युग की मनुष्यता को आह्लादित करता है, वह साहित्य जो है अमर होता है। इसलिए कहा गया है कि तुलसीदास ने स्वयं लिखा कि कीरति भनीति भूति भली सोई, सुरसरी सम सबका हित हुई। यानी कीर्ति हो, विभूति हो, कविता हो, वही अच्छी होती है जो भगवती भागीरथी के समान सबका हित साधन करे। तो जब हम समाजशास्त्रीय आधार पर साहित्य का मूल्यांकन करते हैं, हम पाते हैं
कि साहित्य जो है वह भगवती भागीरथी अर्थात गंगा के समान सबका हित साधन करने वाली विधा है, जो मनुष्य मात्र का कल्याण करती है। उसके अंतर्गत चराचर जगत आता है, पर्यावरण आता है, उसमें देश की ही बात नहीं होती, मनुष्य की ही बात नहीं होती, बल्कि पशु पक्षियों की बात होती है, वृक्षों वनस्पतियों की बात होती है, तृण और गुणवत्ता की बात होती है। यानी इस धरती पर मनुष्यता के जो अदृश्य आयाम हैं, जीवन और जगत के जो अदृश्य आयाम हैं, उन तमाम चीज़ों का चित्रण जो है साहित्य में होता है। और इसका मूल्यांकन जब हम समाजशास्त्रीय आधार पर करते हैं तो हम उसको एक व्यापक और एक वैज्ञानिक प्रतिमान देने का कार्य करते हैं। इसी प्रकार से साहित्य का संबंध दर्शन से है, मीडिया से है, सिनेमा से है, हम कह सकते हैं कि नई प्रौद्योगिकी और तकनीक से है, पदार्थ विज्ञान से है। या शंकर साहब ने कामायनी में बाकायदा इसका उपयोग किया है, फिजिक्स में जैसे जल की तीन स्थितियाँ बताई गई हैं तो तीनों का प्रयोग जो है कामायनी में हुआ है। नीचे जल था, ऊपर हिम था, एक तरल था एक सघन, एक तत्व की ही प्रधानता, कहो उसे जड़िया चेतन। फिर जब वो ये कहते हैं कि वाष्प बना उजड़ा जाता था, वह थी भैरव जल संघार, सौर चक्र में आवर्तन था, प्रलय निशा का होता प्राप्त। कहने का आशय यही है कि साहित्य में विज्ञान भी आता है, प्रौद्योगिकी भी आती है, जीवन का कोई भी ऐसा क्षेत्र नहीं है जो साहित्य में ना आता हो। इसलिए साहित्य और विद्या शाखाओं की जो दूसरी विधाएं हैं ये परस्परावलंबित हैं, इनमें अंतरावलंबन है, दोनों एक दूसरे की पूरक हैं, एक के बगैर दूसरे का अस्तित्व संभव नहीं है। एक बार आयोजकों को मैं फिर से धन्यवाद देता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद। जय हिंद। Thank you, Dr. Upadhyay sir, for your kind words and guidance. Now I invite today's chief guest, Honorable Dr. Shankar Modak sir, former principal, Sydenham College, Mumbai, to address the gathering with his valuable and enriching inaugural speech. Principal Dr. Wavhal, members of the organizing committee and friends, I must first congratulate the think tanks of this great college, the Ismail Yusuf College, for very thoughtfully selecting an innovative theme like interdependence of literature, social sciences and languages, and the implications of their interface for the future of our educational system. As we know, this system today is in a melting pot and is likely to undergo a great change in the near future. All the social sciences, which are as many as 8 in our purview, and all the languages, which are equal in number, are under our consideration. They will all be facing soon a new, never seen before challenge. And in order to understand this challenge, we will have to seriously take into account what our futurologists have had to say on the future of mankind. To do this, we have to include the prognosis made by great authors, scientists, and thought leaders. We have to begin with H.G. Wells, the author of Time Machine, Will Durant, who wrote The Story of Philosophy, Albert Einstein, Stephen Hawking, Alvin Toffler, Ray Kurzweil, and many others who came after them.
we must find out what they have to say. They predict that soon, within the next few decades, man will assume superhuman qualities and the entire society will have undergone a sea change in its lifestyle, culture, family structure, production system, environment, and universal knowledge, which will be based on digital revolution. All social sciences, including those represented here today, like economics, sociology, psychology, philosophy, political science, history, ecology, and geography, will have to recast themselves in a new mold or a new framework. Similarly, all languages, including English, Hindi, Marathi, Gujarati, Urdu, Arabic, Persian, and Chinese, Russian, French, and hundreds of other variants of languages, they will have to make massive adjustments in their styles. With invasion of words from different languages and intermingling of phrases and word sets, this is going to be a difficult proposition. Just as Hindi has today become Hinglish, all languages will assume new phraseology and apprehensively different structures. The gathering of scholars and researchers is expected to discuss interfaces between the various social sciences, literature, and of course languages. The conference will try to come to some conclusions regarding policy changes in teaching methodology, pattern of new curriculum, textbook writing, and the pedagogy that will suit future needs. All the researchers, educators, and scholars, and the academic participants who have gathered here in this conference will have to pull their heads together and compromise with their diversified perspectives and find answers to known and unknown questions which will stare them in the face. Let me revert back to my earlier iteration. What the present-day futurists have to say about the future society and lifestyle of people 2 or 3 decades later. One, according to them, artificial intelligence will surpass human beings and in terms of their brain power. Secondly, machines will think, talk, and act better than normal humans. Three, nano machines which could be inserted into human brains to control incoming and outgoing signals may come into existence. Four, telepathic communication between persons or groups of persons may become possible. Five, demand for HRD personnel will become entirely different, requiring large amount of new training or retraining. Six, distance learning or home learning through electronic media may make schools and colleges redundant. Learning from home, like working from home, will become very, very common. Seven, human relations may undergo drastic changes. Aloofness may create more psychic patients due to changed family structures.
8, flying cars may become common. Rail trains and buses may become battery driven, and use of drones may multiply. This may change our skylines and also our panorama. 9. Digital literacy may become a must, and all languages experts will have to adjust with the new requirements. So 10. Social networking will increase so much that nothing will remain a secret. All royalty rights, trademarks and patent rights will become meaningless. Authors must take a serious note of this. 11. Nanotechnology and robotics will overpower other technologies, making our workplaces like and look very, very different. In the light of the above, the following questions need to be asked, and seriously. Will so many languages survive under the onslaught of new age technologies? Secondly, will the different social sciences be able to retain their individuality and applicability also? Or they may merge with each other, at least marginally, to evolve hybrid disciplines? 3. How research will metamorphose itself in future is a question. Will it fall into the trap of too much of interface and lead to a state of confusion among disciplines? The deliberations in this conference will continue for a total of 3 days. Every participant will try to project his analysis of the present day situation. Ideas may conflict with each other, making convergence difficult. Some ideas or propositions may go tangent to the system visualized. We must all remember that a broad education policy framework is laid down by the Ministry of Education of the Government of India. Then, every state in the country and every university and school education board has to fill in the details as per its regional needs and aspirations of its people. While doing this, two kinds of conflicts arise. One is about choice of language of instruction. Every university desires to lay emphasis on the regional or local language. There is the conflict of scripts also. Roman, Devanagari, Arabic, Tamil, Kannad, and all other await better recognition. In future, therefore, transliteration may assume greater importance than visualized today. At present, Google Input Tools is providing this facility. If it becomes widely accepted, the future of Devanagari and all other regional scripts may become questionable due to lesser usage. India may be the only country where the Constitution recognizes more than 14 languages as national languages, although Hindi is most used nationally. It is officially not recognized as the real national language. And what about English? We must listen carefully to the vocabulary used by our media, especially that by the broadcasters and anchors. So many foreign words are used by them. In short, there is a great intermingling of words in all languages, making our pandits, language pandits,
restless. Before I conclude, I must tell you that I have intentionally kept my speech very brief. There is going to be a lot of churning of ideas and the resultant refreshingly new perspectives that you develop may lead you to revise your viewpoints. One last point. We must never forget that we have a more than 5,000-year-old civilization and the culture that goes with it. Our distant past was steeped in Sanatana Dharma traditions. We must find out how those people evolved their political, social, and economic systems, how they studied the planetary movements with their relatively limited means and constructed utensils. And they could build astronomy and Ayurveda as disciplines. In Mahabharata, they have mentioned the Kala Ganana, the time measurement, where the unit of time was a Nimish. This was followed by Kashta, Kala, Muhurta, Ahoratra, Mahina, and Samvatsar, that means 1 year. They split the year in Uttarayan and Dakshinayan. I have briefly quoted this passage about Kala Ganana from Mahabharata to emphasize the point that Bharatvarsha has a very rich heritage, and we have to remember that we must carry the flag of our culture and our knowledge very high and to distant lands on this planet. I thank the organizers of this conference for having invited me here and given me this opportunity to talk to you all. Dhanyavad. Before leaving, I declare that this e-conference is now inaugurated, and let us all look forward to deliberations which will prove definitely fruitful. Thank you. Thank you, Dr. Modak sir, for your guidance and best wishes. Now, I request Sri Yuvraj Shinde sir from Department of English and member of editorial committee to propose a formal vote of thanks for the inaugural session. Honorable dignitaries and delegates, it gives me an immense pleasure to express vote of thanks of this event. I would like to thank our guest of honor, Dr. Kurunashankar Upadhyay, for his scholarly address. I wish to thank our chief guest, Dr. Shankar Modak, for his thought-provoking speech. I would like to thank our keynote speaker, Dr. Heinz Wessler, for his enlightening presence here. I wish to thank our beloved principal, Dr. Swati, Wavhal, for her continuous support and guidance. Last but not least, I wish to thank all participants and students. Thank you all. Now I request Dr. Madhur Joshi to introduce our keynote speaker.
हेलो, आवाज आ रही है? यस सर, आपकी आवाज आ रही है सर। बहुत खूब, बहुत खूब। चलो ठीक है, आखिर में हो गया। ओके, जस्ट ए मिनट सर, माधुरी मैडम। ठीक है, आराम से आराम से। स्क्रीन शेयरिंग मेरे लिए खोलिए, मैं एक स्क्रीन दिखाना चाहता हूं। पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन है, हेलो सर। हेलो, हाँ मैं सुनता हूँ। आप तो होस्ट हैं, आप वही शेयर स्क्रीन ऑप्शन मेरे लिए खोलिए क्योंकि मैं एक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन दिखाना चाहता हूँ। हाँ हाँ, तो आपको मैं एक मिनट सर, नाउ यू कैन शेयर योर पीपीटी। ओके, नहीं अभी भी कुछ नहीं, अदर पार्टिसिपेंट इज शेयरिंग। नहीं अभी, यू कैन नॉट स्टार्ट स्क्रीन शेयर व्हाइल द अदर पार्टिसिपेंट इज शेयरिंग। आपको अपना बंद करना होगा। या सर। ठीक, यू स्टार्ट योर सर। कोशिश करता हूँ दोबारा। नहीं अभी भी। ओके, एक मिनट दोबारा कोशिश करता हूँ। आ अब काम करता है। या नाउ यू कैन शेयर सर। अच्छा ठीक है, एक मिनट वो यहाँ ढूंढता हूँ, एक मिनट। ये यहाँ ये और दूसरा ये दिखाता हूँ। ठीक है, आ रहा है? आ रही तस्वीर आ रही है? यस सर, आ रही सर। देश आधुनिकता, आधुनिकता और दूसरी आधुनिकता है। सर जस्ट वेट फॉर मिनट, दूसरी मैडम इज जॉइनिंग। बिल्कुल बिल्कुल। अरे अमोल, हेलो,
मैं शुरू करूं? सर जस्ट ए मिनट मैडम, मैडम इज जॉइनिंग. ओके. या मैडम हैज जॉइंड. ठीक. किया ना स्टार्ट वीडियो करिए ना. ये पकड़ के खड़े हो? हाँ. हाँ. नमस्कार सर. नमस्कार नमस्कार. बहुत खुशी है आपसे मिलके. इनॉग्रेशन सेशन के कारण थोड़ा हम आगे जा रहे हैं, उसके लिए पहले माफी. हाँ मैडम तुमने शुरू करा. रेसिप्रोकल इंटरफेसेस ऑफ लिटरेचर एंड सोशल साइंस, अर्थात साहित्य और सामाजिक विज्ञान के पारस्परिक अंतरा फलक, आसान शब्दों में कहे तो संबंध, विषय पर होने वाली इस संगोष्ठी में प्रथम सत्र में मैं डॉक्टर माधुरी जोशी सभी आदरणीय वक्ताओं, प्राध्यापकों और अनुसंधाताओं का फिर से एक बार स्वागत करती हूँ. मुझे मौका दिया गया है डॉक्टर हाइंज वेर्नर विस्लर जी का परिचय कराने का. उनका परिचय कराना मेरे लिए शिवधनुष उठाने जैसा है. आप स्वीडन के उपासला विश्वविद्यालय में भाषा विज्ञान और भाषा शास्त्र के प्रोफेसर हैं. उपासला विश्वविद्यालय एक प्राचीन विश्वविद्यालय है जिसकी स्थापना 1477 अर्थात 1477 में हुई. विश्वविद्यालय का मोटो है ट्रुथ थ्रू द ग्रेस ऑफ गॉड एंड थ्रू नेचर, भगवान और प्रकृति के माध्यम से सच्चाई. इस महान परंपरा से जुड़े प्रोफेसर बिस्लेर जी और भारत का रिश्ता काफी पुराना और दृढ़ है. 1986 की दिल्ली में प्रथम बिस्लेर जी आए थे. वहां उन्होंने केंद्रीय हिंदी संस्था में एडवांस डिप्लोमा इन हिंदी का किया था. बॉन विश्वविद्यालय में धर्म का तुलनात्मक अध्ययन, भारत विद्या, संगीत शास्त्र के साथ साथ तत्वज्ञान, अरेबिक पर्शियन भाषाओं का अध्ययन उन्होंने किया. 1990 में स्विट्जरलैंड के जुरिच विश्वविद्यालय में रिसर्च असिस्टेंट के नाते जुड़ने के बाद वहां वे हिंदी और संस्कृत का अध्यापन करते रहे. 1993 में डॉक्टरेट के लिए उनके शोध प्रबंध का विषय था टाइम एंड हिस्ट्री इन द विष्णु पुराण. डेनमार्क के अरहंस विश्वविद्यालय में भारत विद्या विभाग से वे जुड़े. उपासला विश्वविद्यालय स्वीडन के भाषा विज्ञान और भाषा शास्त्र की संस्था में पहले गेस्ट लेक्चरर और फिर विजिटिंग प्रोफेसर के पद पर वे कार्यरत है. विश्व प्रसिद्ध विश्वविद्यालयों में हिंदी, उर्दू, अरेबिक, संस्कृत आदि भाषाओं के जानकार होने के साथ साथ उनके रुचि के विषय भारत का सांस्कृतिक इतिहास, धर्म और भारतीय समाज रहे हैं. अध्यापन के साथ साथ अनुसंधान, लेखन, संपादन, अनुवाद इस काम में भी वे दिल से जुड़े हैं. साहित्य और सामाजिक विज्ञान के अंतर संबंधों पर बीज भाषण देने के लिए प्रोफेसर हाइंज वेर्नर विस्लेर जी को पाकर हम गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं. आज वे हमें आधुनिकता, देशज आधुनिकता, समाज और साहित्य के परिप्रेक्ष्य में लाभान्वित करेंगे. मैं विनंती करती हूँ
कि डॉक्टर वेस्लर जी हमें भाषण देकर लाभान्वित करें। धन्यवाद। हाँ, धन्यवाद माधुरी जी। मेरे लिए बहुत आदर की बात है और बहुत खुशी की बात है कि आपने हमको बुलाया और मनप्रीत कौर ने हमको वो इतला दिया कि आपके यहाँ वो कॉन्फ्रेंस हो रही है। ये बहुत खुशी की बात है। आप, मैं आपने से पूछता हूँ, आपने वो सिर्फ धनुष की बात उठाई, आप, मैं आपने से पूछता हूँ कि स्वयंवर करना मेरा काम है या फिर कौन सा काम ज्यादा कठिन है, शिव धनुष उठाना या स्वयंवर करना, वो कह नहीं सकता। ठीक है, मैं ऐसे ही बोलूंगा कि मैं वैसे आप जानती सब लोग, आप सारे श्रोताओं से बात करता हूँ, आप सब जानते होंगे कि विदेश में इधर उधर मेरे जैसे लोग बैठे हैं जो भारतीय भाषाएं पढ़ते हैं और हमारे पूर्वजों में कोई भारतीय नहीं है। वैसे मैंने हिंदी, संस्कृत और कुछ हद तक दूसरी जुबान मैंने बिल्कुल विदेशी जुबान के रूप में सीखी, तो वो हिंदी इस तरह से पढ़ी जा सकती है जिस तरह से लोग रूसी, चीनी या फ्रेंच या दूसरी जुबानें सीख लेते हैं, उस तरह से मैंने हिंदी सीखी। और मैं क्या कहूँगा, भगवान की कृपा से किसी तरह से मैं यहाँ तक पहुँच पाया। वैसे मैं बहुत ज्यादा अक्लमंद नहीं हूँ, पर उम्र के साथ सब कुछ बनती है। और एक दूसरी बात यह है कि पढ़ाने के साथ भी मुझको वो आने लगी है। पढ़ाने से बहुत फायदा है क्योंकि क्लास में मेरा, पहले मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं थी, पर वैसे मेरे अंदर में इस तरह से डर होने लगा कि हमारे छात्र ऐसे सवाल पूछे जिनका जवाब मैं नहीं दे पाऊंगा, तो इसलिए मैंने बहुत मेहनत की शुरू में, खासकर आजकल भी मेहनत करता हूँ। वैसे यहाँ मैं ईर्ष्या से चीनी विभाग की तरफ देखता हूँ, वहां पे छात्रों की संख्या हिंदी संस्कृत के छात्राओं से बहुत ज्यादा है क्योंकि चीनी के साथ एक बाजार बनता है, बाद में नौकरी मिलने में इस तरह से तकलीफ नहीं है। आपको शायद अजीब लगेगा, आपने पहले सुना अंग्रेजी और भारतीय भाषाओं की बात पहले की भाषण में, वैसे ज्यादातर अंग्रेजी आधुनिकीकरण के साथ जोड़ी जाती है। लोग समझते हैं कि अंग्रेजी के साथ ही पूरी दुनिया खुलती है और हमारा भविष्य भी बनता है और आधुनिकता भी बनती है अंग्रेजी के साथ। पर मैं हमेशा यही कहता हूँ कि हर कोई, हर जो भी जुबान हो इस दुनिया में, छोटी जुबान हो या बड़ी जुबान हो, जो भी भाषा हो, उसके अंदर में एक खजाना है, उसके अंतरहित अंतर्विहीन आपको मिल जाएगा आधुनिकता, इसके अंदर में आपको सब कुछ मिल जाएगा। तो वो हिंदी के अंदर में भी कोई हीनता नहीं है, तो हिंदी, इसलिए मैं कोशिश करता हूँ अभी थोड़ी हिंदी में बात करूँ, बाद में थोड़ी सी अंग्रेजी हिंदी मिक्स करूंगा, वो तो जरूर है, वो मामूली है। दूसरी बात यह है, आधुनिकता की बात मैंने उठाई, क्यों ऐसा क्यों, और दूसरी बात और ये भी, आधुनिकता और आधुनिकताएं यानी बहुवचन में, एक वचन में और बहुवचन में भी, आमतौर पर आधुनिकता एक वचन में इस्तेमाल करती है। आधुनिकता हम, जब हम इसके बारे में बहस नहीं करते, जब हम इसके बारे में बात नहीं करते, तो हम सब समझते हैं, हम जानते हैं कि आधुनिकता क्या है। यानी आधुनिकता स्मार्टफोन है, कंप्यूटर है, अंग्रेजी है, नई गाड़ियां हैं और इंटरनेट है और भी चीजें इस तरह से हमारे समझ में आएंगे जब हम सोचते हैं। पर थोड़ा सा अगर हम उससे आगे जाते हैं, थोड़ा सा अपने से पूछते हैं कि आधुनिकता क्या है, और हमारी हमारी तो फिर हमारी समझ में दूसरे किस्म के सवाल आएंगे। और एक तो ये है कि आधुनिकता और पश्चिमीकरण के बीच में क्या फर्क है, और आधुनिकता भूमंडलीकरण पश्चिमीकरण का क्या पारस्परिक संबंध है, और क्या प्रतिद्वंद्विताएं हैं, क्या तनाव है उसके अंदर में। आजकल वो जो आधुनिकताएं भविष्य में, खासकर अनुसंधान में इस पर बहस इसलिए चल रही है क्योंकि हम अपने से पूछते हैं क्या सचमुच आधुनिकता एक ही, जैसे अंग्रेजी में कहते हैं मास्टर नैरेटिव है, जो पूरी दुनिया में हर एक देश में हर एक संस्कृति के अंदर में एक इस तरह का एक प्रोसेस उत्पन्न करता है या एक प्रोसेस के साथ सामने आ जाता है कि हम जाके पूरी दुनिया इस तरह से एक ही तरह से आगे जा रही है, या क्या अलग अलग किस्म की आधुनिकताएं हैं। जैसे जापान में आधुनिकता अलग किस्म की है,
चीन में आधुनिक अलग किस्म की है, भारत में भी अलग किस्म की है, और अरबिक इस्लामिक दुनिया में, इस्लाम की दुनिया में भी दोबारा अलग है कि नहीं, और कौन से क्या चीज उसमें यूनिवर्सल है, क्या चीज क्या कौन से मूल्य पूरी दुनिया के लिए सही है, कौन से मूल्य एक क्षेत्र के लिए सही है, और इसने मैंने वो उठाया, और उसके साथ देशज आधुनिकता जो हमारे और उसके साथ साहित्य के सवाल आ जाते हैं, समाज शास्त्र के सवाल आते हैं, और आधुनिकता के सिद्धांत के सवाल आ जाते हैं जिस पर आजकल काफी बहस चल रही है। देशज आधुनिकता अपने आप में एक ऐसा ऐसा लफ्ज है, अगर हो सकते हैं आप माइक्रोफोन को बंद करें, नहीं तो शोर आ जाएगी आपके घर से। जो आप जरूर सवाल पूछ सकते हैं बीच बीच में, पर आप अगर आप जो सवाल नहीं पूछना चाहते हैं तो माइक्रोफोन बंद करें इस बीच में। हाँ, देशज आधुनिकता, देशज आधुनिकता एक ऐसा परिभाषिक शब्द है जो हजारी प्रसाद द्विवेदी ने उससे शुरू करके पुरुषोत्तम अग्रवाल ने उसको आगे बढ़ाया, खासकर अपनी किताब में कहानी प्रेम की, सॉरी अकत कहानी प्रेम की, जो कबीर के बारे में है, और इसमें वो देशज आधुनिकता वही सवाल उठाती है कि निर्गुण भक्ति के अंतर्हित में जो आधुनिकता है वो पश्चिमीकरण और उपनिवेशवाद के पहले की एक आधुनिकता है, उससे आगे बढ़ा के वो तदात्म्य यानी पहचान का सवाल, भारत की पहचान का सवाल उसके साथ जुड़ा है। आमतौर पर जब हम आधुनिकता और हिंदी का मामला उठाते हैं तो सबसे पहले हम शायद जब हम भाषा की बात करते हैं महावीर प्रसाद द्विवेदी का नाम लेना पड़ता है, खासकर मानकीकरण का सवाल, खड़ी बोली को प्रधान बोली बनाने की प्रणाली, और आधुनिकीकरण भी उसके साथ जोड़ देते हैं। आप जानते होंगे जो लोग हिंदी साहित्य की दुनिया में हैं और हिंदी भाषा की दुनिया में हैं, इनको मालूम है कि आधुनिक की महावीर प्रसाद द्विवेदी जो नागरिक प्रचारणी सभा के सेक्रेटरी थे उस वक्त तक हिंदी में गद्य साहित्य जरूर लिखा जाता था खूब, यानी फॉर विलियम्स कॉलेज के ललूलाल से और इंशाला खान से जो रानी खेतकी की कहानी जो है, और भारतीय हरिश्चंद्र के जमाने से जरूर। पर अगर आप देख ले भारतीय हरिश्चंद्र अपनी कविताएं ज्यादातर ब्रज में ही लिखते थे, यानी लोग समझते थे कि ब्रज मीठी है, मीठी जुबान है, खड़ी बोली मीठी नहीं समझते थे। पर माना कि महावीर प्रसाद द्विवेदी के प्रभाव से जो नई कवि थे उस वक्त की नई पीढ़ी के जो कवि थे खड़ी बोली में लिखने लगे, उसमें सबसे पहले मैथिली शरण गुप्त है, पर और भी लोग हैं उसके अलावा। तो वो जब आधुनिकता हिंदी भाषा की आधुनिकता की बात उठाते हैं तो महावीर प्रसाद का द्विवेदी का नाम लेना बहुत जरूरी है। साहित्य की दुनिया में वो ही रामचंद्र शुक्ल का नाम है, वही जगह रामचंद्र शुक्ल का है, इनका हिंदी साहित्य का इतिहास, इनके हिंदी साहित्य के इतिहास में एक तरह से एक मानकीकृत हिंदी साहित्य का इतिहास हमारे सामने आ जाता है, जिसके अंदर में जो युग की का जो सिद्धांत है वो कुछ हद तक एक तरह से एक विदेशी मॉडल के अनुसार है, यानी आदिकाल मध्यकाल आधुनिक काल, पर इसके हर एक काल के पीछे आजकल हम प्रश्न चिन्ह लगा सकते हैं। जैसे मध्यकाल के अंदर में भक्तिकाल और रीतिकाल, सचमुच वो भक्तिकाल पहला है, रीतिकाल बाद में, और आदिकाल में कौन सा प्रधान है, और भक्तिकाल यानी आदिकाल में भी भक्तिकालीन यानी भक्ति का साहित्य, भक्ति के पद जरूर मिलती हैं, खूब मिलती हैं, ना सिर्फ वीर गाथा और इस तरह की चीजें जो राजस्थानी में लिखी गई थी और बुंदेलखंडी में और कुछ हद तक सदुकड़ी में भी, पर वैसे इस तरह के प्रश्न लगाए जा सकते हैं। पर आधुनिक काल रामचंद्र शुक्ल, वैसे उस जमाने में हिंदी को एक राष्ट्रीय इतिहास देने की कोशिश थी, यानी रामचंद्र शुक्ल की मेहनत इस तरह से होती थी,
और हिंदी फिर आधुनिक काल क्या आधुनिक काल आप कैसे समझते हैं रामचंद्र शुक्ल, जरूर उसमें फोर विलियम कॉलेज आ जाते हैं और हम चाहे या ना चाहे लालू लाल का नाम उसमें बहुत महत्वपूर्ण है, खासकर इनका प्रेम सागर और इस प्रेम सागर जो भगवत पुराण का जो दसवां खंड का एक हिंदी यानी खड़ी बोली हिंदी का एक रूपांतर है और इसके अलावा आएगा इंशाल्लाह खान और फिर दूसरे लोग आएंगे और फिर भारतेंदु हरिश्चंद्र को वही जो जगह भारतेंदु हरिश्चंद्र को दी जाती है आजकल वो खासकर रामचंद्र शुक्ल के प्रभाव से है और वो शायद इसलिए कि वो दोनों यानी माधवी प्रसाद द्विवेदी रामचंद्र शुक्ल दोनों नागरी प्रचारी सभा के थे, बनारस के थे, इसलिए भारतेंदु हरिश्चंद्र का इतना महत्व मिला क्योंकि वो इनके अपने शहर के थे। जब जो वो साहित्य और भाषा में आधुनिकता खासकर इन दोनों नाम से जोड़ देते हैं और भाषा जैसे ये भारतेंदु हरिश्चंद्र का एक पद है और देखिए ये बोली में है ना, जैसे मैंने कहा था कविता भारतेंदु हरिश्चंद्र का ज्यादातर बोली में ही है, ब्रज में भी है। निज भाषा उन्नति आहे सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटत नहीं है कि सूल, विविध कला शिक्षा अमित ज्ञान अनेक प्रकार, सब देशन से ले करहु भाषा माही प्रचार। वैसे वो आपको मिल जाएगा महात्मा गांधी अपने हिंद स्वराज में भी यही कहते हैं कि हमारा एक राष्ट्रीय भाषा की बहुत जरूरत है और राष्ट्रीयकरण और आजादी के रास्ते पर हमको एक भाषा को राष्ट्रभाषा बनाने का ये बहुत महत्वपूर्ण है। आजकल 22 भाषाएं राष्ट्रभाषा कही जाती हैं और एक ऑफिशियल लैंग्वेज यानी हिंदी वो तो है और आजकल वही यूनाइटेड नेशंस के अंदर में भी इसको ऑफिशियल लैंग्वेज बनाने की कोशिश चल रही है बहुत दिनों से, वो ना सिर्फ बीजेपी 2014 के बाद में, उससे पहले भी मनमोहन सिंह गवर्नमेंट ने भी उसमें कोशिश की, अभी तकरीबन 15 साल से वही कोशिश चलती है और आपको मिल जाएगा यूनाइटेड नेशंस यानी संयुक्त राष्ट्र संघ के वेबसाइट पर आपको हिंदी मिल जाएगी कुछ हद तक। और नेपाल ने भी सपोर्ट दिया हिंदी को ऑफिशियल लैंग्वेज बनाने के लिए पर दूसरे देशों अभी बाकी वो तीसरे तरह से स्थगित हो गया। वैसे विश्व हिंदी सम्मेलन होती है अब मॉरिशस में योहानसबर्ग से, वही 2012 से वही कोशिशें एक तरह से चल रही हैं, सुषमा स्वराज स्वर्गीय सुषमा स्वराज ने भी उसमें आगे बढ़ाने की कुछ मेहनत की पर वो अभी तक नहीं हो पाई। और इसके अलावा हिंदी जब हम आधुनिकता की बात करते हैं बहुत कुछ है जो दूसरी जुबानों में भी मिलती है, आप वो हिंदी समाज.com में विश्व हिंदी डेटाबेस है, ऑनलाइन नॉवल राइटिंग है, गद्य कोश है, बहुत ऐसी चीजें हैं। पर वैसे वो सवाल भी पूछा जा सकते हैं कि इस्तेमाल कौन करता है इन चीजों को, बहुत कम लोग है, हिंदी की दुनिया सीमित है वो तो है। वैसे विदेश में भी कुछ लोग इस्तेमाल करते हैं, अमेरिका में भी लोग बैठे हैं कुछ लोग, पर ज्यादातर जो अमेरिका में जब हम हिंदी डायस्पोरा की बात करते हैं जो मेरा अनुभव है कि दूसरी पीढ़ी में जुबान चली जाती है, वो एक तथ्य है, हम चाहे या ना चाहे हम इसको पसंद करें या ना पसंद करें पर ऐसा है, अंग्रेजी लोग अंग्रेजी आधुनिकता के साथ जोड़ देते हैं और पहचान शायद उसमें पहचान के सवाल में हिंदी क्यों सीखनी है क्योंकि वो पहचान के साथ इस संयुक्त है एक तरह से, पर इससे काम नहीं चलेगा। लोग पहचान के नाम पर बहुत कुछ करेंगे जरूर और तादात्म्य के नाम पर बहुत कुछ करेंगे पर जैसे अमेरिका में जो डायस्पोरा है जो लोग प्रवासी हैं वे उनकी पहचान मैं क्या कहूँगा खतरे में तो नहीं है, वो लोग बदलते हैं अमेरिकन बन जाते हैं और इसके साथ भाषा बहुत जल्दी चली जाती है। अमेरिका में वो हिंदी उर्दू दोनों क्रिटिकली नीडेड लैंग्वेजेस की लिस्ट पर है यानी 2001 के वो 9/11 के बाद ऐसे 11 भाषाएं उसी लिस्ट पर है, यानी CIA से और रक्षा मंत्रालय से पैसे आते हैं, समर कैंप्स है, एक कई प्रोग्राम्स है जो प्रवासी समाज में हिंदी आगे बढ़ाने के लिए, वो भारत सरकार से नहीं अमेरिका सरकार से, फिर भी
जिस जो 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 सफलता हम देखना चाहते थे उसमें वो नहीं हो पाती, क्योंकि वही बात है कि ज्यादातर हिंदी नाना नानी दादा दादी की जुबान है, पर लोग आपस में हिंदी इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि हिंदी पिछड़ेपन के साथ जोड़ देते हैं। और वही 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 मुश्किल वही परेशानी है कि लोग ज्यादातर अंग्रेजी को इस तरह से एक प्रेस्टिज लैंग्वेज मानते हैं, वो हम चाहे ना चाहे वो, पर वो सत्य तो यही है। आधुनिकता साहित्य में अगर हम थोड़ा सा साहित्य तक वापस जा रहे हैं अभी, तो हम देख सकते हैं कि वो 19वीं सदी में कई अलग अलग जगहों पर इस पूरी दुनिया में एक तरह से शुरू होने लगी। यूरोप में खासकर शॉर्ट स्टोरी कहानी यूरोप में एडगर एलन पो और गोगोल निकोलाई गोगोल के साथ पूरी तरह से शुरू हुई। और हम ये आपको अजीब लगेगा, यूरोप में ज्यादातर उपन्यास पहला है और कहानी बाद में, हिंदुस्तान में उल्टी है एक तरह से। पर वो शुरू ओटोमान तुर्की तंजीमात रिफॉर्म्स के साथ, कजार पर्शिया ईरान में नसरुद्दीन शाह के जमाने में, हिंदुस्तान में भी लगभग उसी वक्त, और जापान में थोड़ी देर में जब मेजी इमिग्रेशन 1860 के बाद, और चीन में 1910 के बाद तकरीबन। और वो इन सारे देशों में एक वो राष्ट्रवाद उत्पन्न होने के साथ साथ हुआ। और वो इसको और बेनेडिक्ट एंडरसन ने नाम दिया प्रिंट कैपिटलिज्म, उसके साथ जरूर साक्षरता आगे बढ़ी और वही दिलचस्पी पढ़ने की दिलचस्पी आगे बढ़ी, वो सब उसके साथ हुआ। और जो होने वाले राष्ट्रवाद के जो आंदोलन थे अलग अलग देशों में, उसको अपना के आगे बढ़ाए साहित्य में। उसमें कौन सी चीजें हैं हिंदी साहित्य में, गद्य प्रधान वो सब हम जानते हैं, नई पश्चिमी विधाएं खासकर उपन्यास और कहानी, कुछ हद तक आत्मकथा। वैसे वो अर्थकथानक बनारस की एक बहुत मशहूर 16वीं सदी की एक आत्मकथा है। वैसे ऐसा नहीं है कि ऐसा कुछ नहीं होती थी आधुनिकता के पहले, पर कम थी। और वो ब्रज भाषा में अर्थकथानक बहुत दिलचस्प किताब है, वो डॉक्टर मुकुंद लाट ने उसको एडिट किया, एडिशन है हमारे पास। और नाटक का एक नया स्वरूप भी, वैसे नाटक की परंपरा हिंदुस्तान में बहुत पुरानी है, अश्वघोष से लेके कालिदास तक जाके और से भास तक और आगे भी और भी शूद्रक तक 10वीं सदी में, और फिर ऐसी बहुत समृद्ध परंपरा है। पर जो जैसे वो जो नाटक जो हम भारतीय हरिश्चंद्र के जमाने से देखते हैं वो थोड़ा अलग है, वो उसमें भारतीय परंपराएं हैं और उसमें पश्चिमी भी है। वैसे शेक्सपियर के अनुवाद और मोलियर के अनुवाद तब तक हिंदी में पहुंचे, पहले बंगाली इसके बाद हिंदी में भी पहुंचने लगे, और इसका जरूर इसका असर हम महसूस करते हैं जब हम पढ़ते हैं। और फिर एक बात और करनी है, ज्यादातर वो गद्य प्रधान वो एक हिंदी साहित्य में आधुनिकता का एक संकेत है। इसके अलावा यथार्थवाद बहुत अक्सर या प्रगतिवाद के साथ जोड़ दिए जाते हैं, वो दूसरे देशों में भी देखते हैं, जैसे ईरान में हम उसको देख सकते हैं। दूसरी बात यह है कि ऐसे दल में वो दिलचस्पी शुरू होने लगी जो आम तौर पर रोशनी में नहीं है, जैसे जो हम देखते हैं वो भरतेंद्र हरिश्चंद्र के जमाने से औरतें और विधवा, वैसे वो भी राममोहन रॉय के जमाने से, यानी वो साहित्य के अंदर में नहीं है। विधवा के जो भाग्य बहुत महत्वपूर्ण है, और औरत का सवाल जिसको जिस तरह से वो कहा जाता था 19वीं सदी में। फिर प्रेमचंद में जैसे निर्मला जैसे वो बहुत मशहूर उपन्यास है, और जैसे राजमुल्क आलंद द अनटचेबल में हम देखते हैं उसमें दलितों की तरफ दिलचस्पी होने लगी, वो भी आधुनिकता और यथार्थवाद प्रगतिवाद के संकेत है। उसके साथ वो जरूर अनुभूति और सहानुभूति की प्रतिबंधता का सवाल उठाया जा सकता है, वो सब सही है। वो दलित साहित्य हिंदी में कम से कम बहुत बाद में आने लगी। वैसे वो हीरा डोम की शिकायत, वो मवीर प्रसाद द्विवेदी
पर हीरा डोम की शिकायत जो सरस्वती में प्रकाशित हुई नागरिक प्रचारिणी सभा की पत्रिका में हीरा डोम की शिकायत लगता है कि वो दलित लेखक की कविता नहीं है, लेखक वो हीरा डोम के बारे में हमको कुछ नहीं मालूम, पर जैसे अनुभूति और सहानुभूति का सवाल उस इस तरह से हल ही नहीं हो सकता। सामाजिक आजकल तो यथार्थवाद के पीछे प्रहन चिन्ह बहुत है, अलग अलग किस्म के यथार्थवाद हैं। एक सामाजिक यथार्थवाद जो समाजवाद के साथ ज्यादातर जोड़ा जाता है, साम्यवाद के साथ जोड़ा जाता है, तथाकथित उद्देश्योन्मुख यथार्थवाद जो प्रेमचंद के साथ जोड़ा देता है। मुझे कुछ शक है कि वो सचमुच उद्देश्योन्मुख का मतलब क्या होगा आखिर में, क्या सचमुच प्रेमचंद उद्देश्योन्मुख है, मुझे उसमें शक है। पर इसके बारे में अब ज्यादा बात नहीं करूंगा। और आजकल वो जादुई यथार्थवाद का सवाल, यानी यथार्थ मैं बस कहना चाहता हूँ यथार्थवाद एक ही नहीं है, यथार्थवाद आखिर में क्या है वो एक अपने आप में एक खुला सवाल है। जब हम आधुनिकीकरण साहित्य की दुनिया और भाषा की दुनिया को थोड़ा सा छोड़ के आम इतिहास की तरफ जा रही हैं, तो वो जब हम जैसे मेटकाफ की किताब कंसाइज हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न इंडिया, यहाँ मॉडर्न इंडिया का मतलब क्या होगा, वो लगभग ब्रिटिश इंडिया है और उसके बाद यानी बैटल ऑफ प्लेसे जब ईस्ट इंडिया कंपनी इस तरह से बड़ा होने लगा और फिर पोस्ट कॉलोनियल इंडिया तक जा रहा है। और जैसे योगेंद्र सिंह भी लगभग उसी रास्ते पर जा रहे हैं, यानी उपनिवेशवाद के जमाने से आज तक वही आधुनिकीकरण है, मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडस्ट्रीज़ उनकी किताब में जो बहुत अच्छी किताब है, पुरानी भी है, उसमें कई चीजें लेते हैं कि आधुनिकता का मतलब क्या है। उसमें संस्कृतिकरण भी आधुनिकीकरण का एक संकेत मानते हैं। संस्कृतिकरण एक वो श्रीनिवास एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट की परिभाषिक शब्दावली है, यानी किस तरह से एक ट्राइब एक आदिवासियों का एक ग्रुप किस तरह से हिंदू समाज के अंदर में इसका प्रवेश होता है, वो लगभग वो नेम संस्कृतिजेशन अंग्रेजी में देते हैं संस्कृतिकरण, यानी संस्कृत भाषा से इसका संबंध इस तरह से सीधा नहीं है, वो भी उसका एक अंश है पर पूरा नहीं है। वो पश्चिमीकरण संस्कृतिकरण पश्चिमीकरण दो साइड्स हैं, और सांस्कृतिक पुनर्जागरण वो सवाल भी उसके साथ है, जैसे राम मनोहर से आगे जाके पुनर्जागरण का सवाल और सांस्कृतिक परिवर्तन भी उसके साथ जोड़ देते हैं। मैं अभी योगेंद्र सिंह की बात करता हूँ, यानी पुनर्जागरण और परिवर्तन दोनों के बीच में आधुनिकता, जब हम आधुनिकता का लफ्ज लेते हैं प्रतिद्वंद्विता जरूर है पर इसका जोड़ भी है किसी तरह से आधुनिकीकरण के अंदर में, दोनों आ जाते हैं। बाकी आजकल वो जब हम और भी वक्त उससे अंग्रेजों के जमाने ईस्ट इंडिया कंपनी से और भी पहले के जमाने को देखते हैं, तो फिर हम उसी जमाने तक पहुंच रहे हैं जिसमें वो पुरुषोत्तम अग्रवाल उसी देशज आधुनिकता देखते हैं। जब हम थोड़ा सा यानी रिसर्च की अनुसंधान ऐतिहासिक संधान के की दुनिया तक जा रही है तो इसमें बहुत अक्सर अर्ली मॉडर्निटी का लाभ लिया जाता है और कॉस्मोपोलिटनिज्म उसके साथ जोड़ा जाता है। जैसे मैं बस कुछ नाम लेना चाहूंगा, कोरिन लेफेवर, इनेस सुपानोव, कॉस्मोपोलिटिस्म ऑन आजी डू सुड, सोर्स इटिनरेर लॉन्ग, एंजियो बारेटो क्सावियर, बहुत दिलचस्प किताब है, इनेस सुपानोव, कैथोलिक ओरिएंटलिज्म, पोर्टुगीज एम्पायर, इंडियन एम्पायर, या ब्रेकनरिज, पोलॉक, होमी भाभा, दीपेश चक्रवर्ती, कॉस्मोपोलिटनिज्म। और एक और नाम लेना चाहूंगा, रूबी मालोनी, सूरत, पोर्ट ऑफ द मुगल एम्पायर, क्योंकि सूरत मुंबई होने बड़े होने से पहले सूरत
वहां की पश्चिमी किनारे पर सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाह था, तो वहां जो पूरे जो ईस्ट इंडिया कंपनीज थे, वैसे सूरत कभी कोई कॉलोनी नहीं थी तब तक कम से कम, पर वहां फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी, डच ईस्ट इंडिया कंपनी और स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी भी और अंग्रेजी भी, ये सब आने लगे। तो वहां के जो बड़े बड़े बनिए थे उस वक्त निर्यात खूब होता था हिंदुस्तान से और विदेश से चीजें आती थी। तो वहां सूरत में उस वक्त हर किस्म के सिक्के उपलब्ध थे, फ्रेंच, स्पेनिश, थालर, ऑस्ट्रिया के, वो सब वहां के म्यूजियम, फॉर म्यूजियम में अभी आप देख सकते हैं। तो सूरत काफी अंतर्राष्ट्रीय एक जगह थी उस जमाने में। और इसमें संजय सुब्रमण्यम खासकर वही लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, कनेक्टेड हिस्ट्री, एक्सप्लोरेशन कनेक्टेड हिस्ट्री, मुगल एंड फ्रेंक्स। और आप शायद जानते हैं मुसफ़र आलम जो चिकागो के हैं, उसमें भी काफ़ी कुछ करते हैं। और यानी जब हम नॉलेज इकोनॉमी की तरफ जा रहे हैं तो फिर शेल्डन पोलक का नाम लेना ज़रूरी है। फॉर्म्स ऑफ नॉलेज इन अर्ली मॉडर्न एशिया, अर्ली मॉडर्न एशिया, यहाँ आधुनिकता देखिए, एक्सप्लोरेशन और खासकर शेल्डन पोलक की वो नव न्याय उसमें खासकर लेते हैं संस्कृत की दुनिया में। यहाँ ये सूरत के दो मैप से आप नीचे देख सकते हैं, लेफ्ट साइड पर एक हिंदुस्तानी मैप नक्शा जो आजकल जयपुर सिटी म्यूजियम में है, और दूसरा एक फ्रेंच है जिसमें आप सारे जो जिसको कंटोर कहते थे यानी गो डाउन्स, यानी अंग्रेजी विदेशी ईस्ट इंडिया कंपनीज के आप देख सकते हैं। और आजकल ये भी एक तस्वीर है, ये डच ईस्ट इंडिया कंपनी के एक ऑफिसर के, वो फोर्ट अभी भी उपलब्ध है। ये सूरत है, ये भी सूरत है। और अगला ये आप देखिए इस तरह से दिखता है। अभी मैं बहुत खुश हूँ, वहाँ मरम्मत का काम चल रहा है और म्यूजियम बहुत बढ़िया बन जाएगा आने वाले सालों में। अभी अभी भी खुला है पर काम अभी तक, मरम्मत का काम अभी भी चल रहा है। बहुत जरूरी है क्योंकि हमारा जमाना जितना इतना जल्दी बदल रहा है तो पुरानी चीजें कम होती जा रही हैं, इसकी मरम्मत करना बहुत जरूरी काम है, मैं ऐसा मानता हूँ। पर काम चल रहा है, ये अच्छी बात है अपने आप में। और ये मैं आपको दिखाना चाहता हूँ क्योंकि हम कनेक्टेड हिस्ट्री की बात करते हैं। ये डच सेमेट्री है, वो 16वीं-17वीं शताब्दी। तो आपको अजीब लगेगा ये कोई क्रिश्चियन सेमेट्री कब्रिस्तान है कि नहीं। हाँ है, बिल्कुल है। पर वहाँ जो डच लोग थे वहां पे, तो इन्होंने वहां के रहने वाले कलाकारों को किराए पर ले लिया और उन्होंने इस तरह का कब्र बनाया उस वक्त। अभी भी वो मौजूद है वहां पे, जो तस्वीरें जो आप इधर देखते हैं, मैंने अभी जनवरी में की, तो वो सब है अभी। तो वो एक कल्चरल इंटरेक्शन का बहुत दिलचस्प जमाना था। आजकल हमारा आमतौर पर हम समझते हैं भूमंडलीकरण, ये हमारे युग की खासियत है, विशेषता है, पर ऐसा नहीं है। उस वक्त भी देश विदेश से लोग आते थे सूरत, वहां रहते थे, साथ साथ में रहते हैं, एक दूसरे की जुबान सीख लेता था, तो वो सब होता था उस जमाने में भी। वो जुबान का सवाल मैं दोबारा वापस आ रहा हूँ, ये हिंदी का सबसे पुराना व्याकरण और शब्दकोश है, वो केटला, यशव केटला का है, 1698 का व्याकरण है, डच जुबान में है। अभी कुछ साल पहले इसका एडिशन हुआ, आप राइट साइड पर देख सकते हैं, ओल्डेस्ट ग्रामर ऑफ हिंदुस्तानी, इंस्ट्रक्टी ऑफ ऑन द विंसिंग देर हिंदुस्तान से एंड पर्शियन से साथ, इसमें फारसी का एक और हिंदी का एक हिंदुस्तानी व्याकरण है। और 1745 बेन्यामिन शूट्स, वो बहुत मशहूर एक व्याकरण है, हिंदुस्तानी यानी हिंदी का व्याकरण है और शब्द कुछ भी उसके साथ है लैटिन जुबान में। और मैं दिखाना चाहता हूँ वो भी सूरत, केटला सूरत में बैठे थे, यानी हिंदी क्षेत्रीय इलाके में नहीं थे, सूरत में थे। और वो फ्रांसवा मरी दे थूर जिसका व्याकरण आप यहाँ देखते हैं, वो भी सूरत के थे। यहाँ 1704 आप देख सकते हैं, अनु डोमिनी 1704 लिखा है नीचे, वो फ्रांसवा मरी दे थूर है। बहुत दिलचस्प है, ये मैन्युस्क्रिप्ट है
ये इनका सबसे पढ़ना आसान नहीं है क्योंकि वो जो स्क्रिप्ट है वो देवनागरी और मोड़ी के बीच में, मोड़ी आप शायद जानते हैं, मोड़ी पुराने जमाने में मराठी भी मोड़ी में लिखते थे, आजकल देवनागरी चलती है, देवनागरी ही चलती है, पर पुराने जमाने में ऐसा नहीं था, वैसे पढ़ना इतना आसान नहीं है मैं जानता हूँ। शेख खुदा का नाम सु हिंदुस्तानी बोली आप देख सकते ना, शब्द नाम से आहे और यानी वही है, वो जो हिंदी का जो व्याकरण यानी हिंदुस्तानी या लिंगुआ मोगुलाना अलग अलग किस्म के नाम है उसमें, वो आजकल की हिंदी से नजदीक है, वैसे ब्रज नहीं वो तो कह सकते ब्रज नहीं है, उसका शब्दकोश पेरिस में है, बिब्लियोथेक नेशनल में है, इसका एडिशन के हम एक प्रोजेक्ट में काम करते हैं यहाँ, इसका एडिशन कर रहे हैं, ऐसे वो लैटिन स्क्रिप्ट में है, वो भी 1703 का है, देख लीजिए नीचे लिखा है, और ये आप देख सकते हैं वो सूरत में बैठ के इन्होंने ये किया, पहले लैटिन में है, इसके बाद मोड़ी में हिंदुस्तानी, फिर फ्रेंच और आखिर में इनकी ट्रांसलिटरेशन में, तो वही चार इस तरह के स्तंभ है उसके अंदर में मैन्युस्क्रिप्ट में। मैं ज्यादा सिर्फ वो व्याकरण शुरुआत का शुरुआत की शुरुआत है ये आप देख सकते हैं, या स्क्रिप्ट का प्रवेश है, तो लोग बहुत मेहनत करते हैं, और यहाँ हिंदी को बुलगागस से यूनिवर्सलिस कहते हैं, यानी यूनिवर्सल लैंग्वेज जो पूरे मुगलों के साम्राज्य में बोली जाती है, वो भी दिलचस्प है, और समुद्र के किनारों पर भी। मैं इसमें डिटेल्स में अब नहीं जाऊंगा, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि वो सब जो हम सूरत में देखते हैं आधुनिकीकरण आधुनिकता उसमें बहुत कुछ है, और उसका एक परिणाम वही वे दोनों कैतलार और फ्रांसवा के हिंदी व्याकरण है और उस जमाने के हैं। सवाल यह है कि उपनिवेशवाद का योगदान उसके साथ क्या है, जैसे यूरोप में जो प्रोग्रेस जो प्रगति हुई 1600-1850 के बीच में वो कैसा मुमकिन था। कुछ लोग लिखते हैं जैसे एरिक विलियम्स और हामिद दबाशी और कई ऐसे लोग हैं जो इसको स्लेव ट्रेड और अंतर्राष्ट्रीय इंटरकॉन्टिनेंटल ट्रेड के साथ लगा देती हैं जो यूरोपीय के फायदे में आ जाता था। कुछ लोग उसके खिलाफ हैं, दारोन आचे मोगलो सेमन जॉनसन जेम्स ऑबर्सन, इनको लगता है कि वो जो जिसको प्रगति कहते हैं यूरोप में वो ज्यादातर यहाँ के इंस्टीट्यूशनल चेंज के साथ संयुक्त है, अंतर्राष्ट्रीय इकोनॉमी यानी इंटरकॉन्टिनेंटल ट्रेड के साथ का योगदान उसमें थोड़ा कम है। वो बहस चल रही है, चलती रहेगी, इंस्टीट्यूशनल चेंज वो भी आधुनिकता का जरूर बहुत महत्वपूर्ण योगदान है, उसके साथ ओरिएंटलिज्म का सवाल भी आ जाता है कि वो इस जिसके अंदर में पूरे और ओरिएंट का के पिछड़ेपन की बात उठाई जाती है, और जहां तक कि लोग खुद मानते हैं कि हम पश्चिमी दुनिया से पिछड़े हैं, बहुत पीछे 40 साल से वो बहस चल रही है, और बहुत किताबें निकल चुकी हैं ओरिएंटलिज्म पर, और इसको आगे बढ़ाने के लिए बहुत लोग कोशिश करते हैं। मैं अभी वक्त को देखता हूँ, अभी 3-4 महीने में मैं खत्म करता हूँ अपना, इसलिए थोड़ा आगे जाता हूँ उस वक्त भी, पर यह भी देखना है कि उपनिवेशवाद के जमाने के अंदर में भी यहाँ यूरोप में कुछ लोग समझने लगे कि क्या चल रहे हैं दुनिया में। जो हम आधुनिकता समझते हैं यूरोप में वो वास्तव में इस तरह से है कि हम पीड़ित जनताओं के पीठ पर बैठ के वही प्रगति पहुंच वास्तविक बनाने का वो जो चांसेस जो हमको मिलता है वो उस कारण से है। और यहाँ आप देख सकते हैं फिलीपींस पर वो अमेरिका का बैठा है, हिंदुस्तानी पर ब्रिटिश बैठता है, पीछे एक जर्मन है जो एक अफ्रीकन की पीठ पर बैठा है, और आखिर में एक फ्रेंच आ जाता है। फिर सवाल ये है कि सभ्य क्या है और मलेच कौन इसमें है, वो चीन के संदर्भ में यहाँ वो
इस तरह के सवाल बहुत महत्वपूर्ण है. आखिर में सभ्य कौन है? आगे की एक बहुत मशहूर कविता है, शायद आप जानते हैं. आप सांप के नाम से, सांप आप सभ्य तो हुए नहीं तो कहां सीखा डसना, वो भी उसके साथ आधुनिकीकरण, एक मानकीकरण, सार्वभौमिक ढांचा, वही सवाल है कि वो क्या वो यूनिवर्सल है आधुनिकता, क्या क्या वो पश्चिमीकरण के साथ है, या क्या वो आधुनिकीकरण दूसरा कुछ है जिसका स्रोत हम अपने संस्कृति के अंदर में ढूंढ निकालते हैं, जिस तरह से पुरुषोत्तम अग्रवाल ने कोशिश की और उनके शब्द पारिभाषिक शब्द देशज आधुनिकता को उन्नत करने की कोशिश की. हमको ये भी देखना है कि आधुनिकता की जो का जो सिद्धांत है उसका अपना एक इतिहास है जो एक तरह से हमारे यूरोप के डिस्कोर्सेस से इसका संबंध है और जो बाहर का भी है. वैसे कुछ लोग, यानी पुरुषोत्तम अग्रवाल से पहले कुछ लोगों ने कोशिश की कि उसके साथ प्रश्न चिन्ह लगाने की कोशिश की. इसमें मैं दीपेश चक्रवर्ती जो हिस्टोरियन है, इतिहासकार है, उनका नाम लेना चाहता हूँ, और सब अल्टन ग्रुप जो इतिहास को दूसरे दृष्टिकोण से देखने की कोशिश की. जो मैंने कहा था शुरू में, रामचंद्र शुक्ल का जो युग क्रम है उसको भी दूसरे तरह से देखने की जरूरत है, मैं मानता हूँ. तो वो भी आधुनिकता के साथ की सवाल उसके साथ आ जाता है. क्या वो सच है कि वो आधुनिकता सब कुछ है जो हम भविष्य के साथ जोड़ देते हैं? कुछ लोग कहते हैं भारत में कोई प्रगति नहीं हुई क्योंकि भारत में इतिहास में, भारत में कम से कम परंपरा में कोई यूटोपिया नहीं है, कि यूटोपियन थिंकिंग नहीं है. पर वो भी मिल जाएगा, ढूंढ निकालने पर आपको मिल जाएगी. जैसे वो बहुत मशहूर रविदास की का एक पद है, बेगमपुरा, आप शायद जानते हैं, गुरु ग्रंथ साहिब के अंदर में है, जो रविदास उसमें एक जिस सिख परंपरा में भगत कहते हैं, एक भगत है, बेगमपुरा, यानी वो भविष्य में एक ऐसी दुनिया जिसमें दुश्मनी नहीं है लोगों के बीच में, जिसमें एक्सप्लॉयटेशन नहीं है, कोई पीड़ित नहीं है वगैरह, वो सब वैसे ढूंढ निकालने में आपको वो यूटोपियनिज्म आपको मिल जाएगा. और ऐसी बहुत ऐसी चीजें हैं जो आपको ढूंढ निकालने में आपको मिल जाएगा. खंड वक्त को देखता हूँ, थोड़ा अभी खत्म करना है मुझको, 30 मिनट के बाद फिर थोड़े से सवालात भी पूछने के लिए जाएंगे. एक तो बहुत मशहूर है एंथनी गिडन्स के, और जैसे मैंने कहा था समाजशास्त्र, इतिहास और साहित्य में अलग अलग सवाल है पर बहस चल रही है आजकल, इस पर बहुत बहस चल रही है कि आखिर में आधुनिकता क्या है और वो क्यों इस तरह से बहस चल रही है, क्योंकि हमको खुद पश्चिमी दुनिया में शक आने लगी कि क्या सचमुच प्रगति सब कुछ है, क्या सचमुच आधुनिकता सब कुछ है. हम आजकल इकोनॉमिक, हम आजकल इकोलॉजिकल क्राइसिस को देख के काफी काफी सोचने लगे, और अब कोरोना क्राइसिस के साथ वो और भी बढ़ता रहा कि आखिर में हमारे जो हमारी जो सभ्यता है, आखिर में जो हम मानते हैं कि हम कि आधुनिक दुनिया जो हमारी है वो काफी नाजुक है आखिर में. और हमको मालूम नहीं, मुझे हमको मालूम नहीं कि मान लीजिए 10 साल में 20 साल में हम कहां तक पहुंच रहे हैं अगर इस तरह से आगे बढ़ते रहेंगे तो क्या हमारा जो पर्यावरण हमारे साथ जाएगा, या इसकी क्या सीमा है, प्रगति की क्या सीमा है, सीमाएं हैं. वो सवाल आजकल हमारे यहाँ जो नई पीढ़ी में मैं देखता हूँ, हमारे छात्रों में भी खूब देखता हूँ, इस तरह के सवाल बहुत उठाए जाते हैं. मैं इसके साथ अभी थोड़ा सा आगे जा रहा हूँ. मल्टीपल मॉडर्निटीज, वो आइजनश्टाइन का है, और यहाँ से मैं इसके अंदर में ज्यादा नहीं जाऊँगा, पर आखिर में आधुनिकताएं और आधुनिकता पर वो जो बहस मुझे लगता है हिंदी की दुनिया में भी हमको करनी है. उसके साथ मैं खत्म करता हूँ. ये मेरी आखिरी तस्वीर अभी है,
वैसे बहस अपने आप में सत्य क्या है आखिर में, मैं अभी भी वो जो अमेरिका में वो आजकल काफी चल रहे हैं अल्टरनेटिव ट्रूथ, जैसे कि सत्य एक ही नहीं होता, सत्य भी अलग अलग होते। जैसे मैंने कहा था आधुनिकता शायद एक ही नहीं, आधुनिकताएं हैं बहुवचन में, पर आखिर में मैं व्यक्तिगत तौर पर मैं सत्य को मानता हूँ, सत्य एक ही है, एक ही होना ही चाहिए। तो सब कुछ हमारे परिप्रेक्ष्य पर निर्भर नहीं है, हमारे परिप्रेक्ष्य तो जरूर है और अलग अलग होती है, पर आखिर में सत्य मैं मानता हूँ, कम से कम अभी तक, हो सकता है कि उसमें थोड़ा सा पिछड़ा हूँ, मैं मानता हूँ सत्य एक ही है। और इस सत्य को ढूंढने में हम सब कार्यरत हैं, इस को ढूंढने में हम आपस में, हमको बहस जरूर करनी है और हमको कभी कभी लड़ाई भी करनी है, वो भी जरूरी है। पर मैं मानता हूँ कि आखिर में यहाँ से हमको प्रोत्साहन मिलता है, ये जो एक ही सत्य है वो हमारा स्रोत है, जो हमारे अंदर में इस तरह से निराशा नहीं उत्पन्न देती है, क्योंकि और हम जो हमारे यहाँ उम्मीदें भविष्य की तरफ जाने की उम्मीदें शुरू करती हैं। हो सकता है कि हम प्रगति इस तरह से नहीं मानते आजकल कोरोना क्राइसिस के साथ, और पर्यावरण की जो चिंता है जो हम सब लोगों के अंदर में है उसके साथ, पर आखिर में अगर सत्य एक ही है तो हमारी उम्मीदें इसके साथ जोड़ देते हैं, और मैं मानता हूँ किसी तरह से हमारी परेशानियां इसके साथ हल ही हो जाएंगी। धन्यवाद। धन्यवाद सर। अंतरविद्या शाखीय संगोष्ठी में इतिहास, सांस्कृतिक इतिहास, हिंदी साहित्य का इतिहास, इस पर इतनी विस्तृत बात मैंने इसके पहले कभी नहीं सुनी थी। बहुत बहुत धन्यवाद सर। भारत के बाहर आप भारत दूत बनकर ही काम कर रहे हैं। हाँ, हम चाहते हैं कि नहीं, हम भारत के दूत हैं यहाँ पे। बिल्कुल। भारत दूत के साथ साथ हम आपको हिंदी के भी दूत मानते हैं। जी, अच्छा, हाँ, शुक्रिया। क्योंकि भारत एक बहुत बड़ी संकल्पना है, बहुत बड़ा देश है। हाँ, तो, देखिए, मैं चाहूँ या ना चाहूँ, मैं एक नमूना हूँ कि हिंदी सीखी जा सकती है ना विदेशों से भी। उदाहरण है सर, आप बहुत बड़ा उदाहरण है आगे की पीढ़ियों के लिए, हिंदी सीखी जा सकती है, और भारत के लिए भी, जो भारत में रहकर हिंदी से परहेज करते हैं वो भी आपकी ओर देखकर ये समझेंगे कि हिंदी, जर्मनी का व्यक्ति हिंदी सीख सकता है तो हम क्यों नहीं। फिर एक बार आपको धन्यवाद सर। और हम भारतीय ऐसे हैं कि एक बार अगर रिश्ता बनाते हैं तो बनाए रखते हैं। हाँ, तो हम आपके साथ रिश्ता आगे भी बनाए रखेंगे, इसी के साथ धन्यवाद फिर से एक बार जी। अब मैं हमारी अगली जो वक्ता है डॉक्टर सुरीति रघुनंदन, उनका परिचय जो है वह करना चाहूंगी। पिंक कलर गया क्यों? आपने छोड़ दिया? नहीं, मैंने कुछ नहीं किया, उन्होंने आउट किया तो मैं गई बाहर। यहाँ जाइए। नमस्ते मैडम। नमस्ते, आपको मेरी आवाज आ रही है? हमारी दूसरी वक्ता मॉरिशस से है, असल में ये भारतीय है, इन्होंने आगरा में एमए बीएड और डॉक्टरेट की है, इनका
शोध प्रबंध का विषय कविता है और वीरेंद्र मिश्र की कविताओं पर इन्होंने पीएचडी की है। काफी लंबे अरसों से वे कवि सम्मेलनों में अपनी कविताओं का पाठ करती है। 2005 से मॉरिशस के आकाशवाणी पर और दूरदर्शन पर भी इनके कार्यक्रमों का प्रसारण होता है। विभिन्न राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय सम्मेलनों में प्रपत्र वाचन भी इन्होंने किया है। इनकी कुछ पुस्तकें हैं, हमारे वृद्धजन हमारी शक्ति, ये कहानी संग्रह है, अपनी मंजिलें, ये कविता संग्रह है, और कागज की जिंदगी, ये गजल संग्रह है। इन्हें यूके लंदन द्वारा विदुषी सम्मान जो है वह प्राप्त हुआ है। उनको बुलाने से पहले उन्हीं की चंद पंक्तियां मैं प्रस्तुत कर रही हूं। जीवन ने जो दिया उसे स्वीकार किया मैंने, संघर्षों को ही सदा प्यार किया मैंने, कर्म ही पूजा है, विकल्प न दूजा है, अवसर स्वयं बनाए उनका न इंतजार किया मैंने। अब थोड़ा सा जो है वह मूड हम बनाते हैं कविता और मनोविज्ञान का, साहित्य और मनोविज्ञान का। तो इतिहास की मानसिकता से बाहर आकर हम अब जाते हैं मनोविज्ञान में डॉक्टर सुरीति रघुनंदन के साथ। आइए मैडम, और आपकी कविताएं और मनोविज्ञान से हमें रूबरू कराइए। धन्यवाद। नमस्कार सभी को। मुझे कृपया बताएं मेरी आवाज आप तक आ रही है? हाँ मैडम, आपकी आवाज आ रही है जी। माधुरी जोशी मैडम तथा उनके संपूर्ण समूह का हृदय से आभार व्यक्त करती हूँ, तथा अभी सर ने वक्तव्य दिया, मैं सचमुच बहुत प्रभावित हुई। सुरीति मैडम, आपका आवाज जरा डिस्टर्बेंस आ रहा है, आवाज में क्लियर नहीं आ रहा इतना। जी आप देखें जरा। जी अभी भी जरा डिस्टर्बेंस है मैडम, जस्ट एडजस्ट योर माइक। हेलो, आवाज आवाज मैडम आवाज, योर वीडियो इज क्लियर। जी चेक करें जरा, चेक करके बताएं मुझे। अभी अभी आ रहा है मैडम ना, अभी ठीक आ रहा है, ठीक आ रहा है। या मैडम यू कैन स्टार्ट। वीडियो जोड़े मुझे, आपका वीडियो है अच्छे से मैडम, आवाज में थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा है थोड़ा सा। अब देखिए मुझे मुझे नहीं दिखाई दे रहा कुछ भी। अभी आपका आवाज ठीक से नहीं आ रहा मैडम, डिस्टर्बेंस है जरा। अब ठीक है? नहीं अभी भी डिस्टर्बेंस है। आप शुरू, मेरे ख्याल से वो माइक्रोफोन आपके मुंह से ज्यादा नजदीक है, थोड़ा सा दूर मुंह से थोड़ा सा। हाँ ये सही होगा जी। अब देखिए, अब देखिए ठीक है? अभी अभी आ रहा है मैडम अच्छे से। या जी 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 धन्यवाद। सभी को नमन करते हुए मैं आप सबका प्यार और आशीर्वाद चाहती हूँ। समाज और मनोविज्ञान मेरा विषय है। कृपया मुझे संकेत कर दें अगर आवाज ठीक है तो मैं अपनी बात आगे कहना शुरू करूँ। थोड़ा थोड़ा डिस्टर्बेंस आ रहा है अभी भी, जस्ट आपका माइक थोड़ा सा दूर कीजिए। हाँ जी माइक तो दूर है, आप देखिए। हाँ, तो अभी आ रहा है मैडम अच्छे से। जी मुझे जी जी आप ठीक है? हेलो हेलो, आ रहे मैडम आपका आवाज? जी मैं शुरू कर सकती हूँ? यस मैडम। लेकिन मुझे यहाँ कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। आपका वीडियो दिख रहा है मैडम आपको? नहीं मुझे नहीं दिख रहा है। लेकिन हमें दिख रहा है मैडम अच्छे से, तो मैं शुरू करूँ? या मैडम यू कैन स्टार्ट। जी समाज और मनोविज्ञान, मानव के व्यवहार का अध्ययन ही मनोविज्ञान है। मन की गहराई में उतरकर अवचेतन में छिपी शक्तियों को पहचान कर जब हम
उसे व्यवहारिक धरातल पर लाकर प्रयोग करना पड़ा। हेलो मैडम अभी थोड़ा डिस्टर्बेंस है मैडम, आपकी आवाज में डिस्टर्बेंस है, जरा डिस्टर्बेंस है। जी आप बताए मुझे, माइक तो मैंने दूर किया है। ओके जी, नहीं थोड़ा डिस्टर्बेंस है मैडम अभी भी। अभी कैसे करूं, रुके तो कुछ कर लूं मैं। कंप्यूटर का फोन कंप्यूटर का माइक्रोफोन आप यूज करें तो अच्छा रहेगा। ठीक है जी, आप ठीक है, आवाज बताइए। आप बोलना शुरू करें तो ठीक हो जाएगी। हाँ जी ठीक है। समाज और मनोविज्ञान, मानव के व्यवहार का अध्ययन ही मनोविज्ञान है। मन की गहराई में उतरकर अवचेतन में छिपी शक्तियों को पहचानकर जब हम उसे व्यवहारिक धरातल पर लाकर प्रयोग करना प्रारंभ कर देते हैं तो अपने क्षेत्र विशेष में चमत्कारी परिणाम देने लगते हैं। साहित्य और मनोविज्ञान का बहुत गहरा संबंध है। जो साहित्यकार समाज में व्याप्त समस्या को ही मात्र न उभारे अपितु उसका समाधान भी प्रदान करे, ऐसा साहित्य लोगों के दिल पर राज करता है। साहित्य कल्पनाओं से मनोरंजन तो पाठक को दे सकता है परंतु जीविषा की लौ नहीं जला सकता है। कृपया मुझे बता दें, आवाज क्लियर आ रही है, मुझे संदेह हो रहा है कि अभी भी थोड़ा डिस्टर्बेंस है मैडम। पता नहीं मैडम, यूज तो बहुत कर रही हूं। यू क्या आप आपका कंप्यूटर या पीसी का माइक यूज कर सकते हैं क्या? नहीं, इसके ही करना होगा, ये हटा कर देखूं शायद आवाज आ जाए। हाँ बिल्कुल आवाज नहीं आ रही है। आवाज आ रही मैडम लेकिन डिस्टर्बेंस है आवाज में जरा। मुझे जी आप बताएं, अभी भी है डिस्टर्बेंस, शायद नेट का प्रॉब्लम। जी शायद नेट का समस्या है मुझे लगता है। आप कंप्यूटर लैपटॉप का माइक यूज कर सकते हैं क्या? नहीं और तो नहीं आएगा इसमें क्योंकि मैं इससे मोबाइल से कर रही हूँ। ओके मोबाइल का माइक यूज कर सकते हैं मैडम। माइक जस्ट रिमूव योर माइक्रो या मैडम, हेडफोन रिमूव किए ना एक बार। हेलो फ्रॉम योर मोबाइल जी आप बताएं मुझे। हाँ अभी अच्छे से आ रहे मैडम आवाज, नाउ इट इज वेरी क्लियर। या ओके थैंक यू। सबसे क्षमा चाहती हूँ, कुछ पता नहीं नेटवर्क का समस्या या क्या है। जी मानव मन के भय छोटी छोटी समस्याओं को हम पृष्ठों पर रखते हुए पाते हैं और जीवन के संघर्ष में आत्मशक्ति से जीतने वाला पात्र सकारात्मक ऊर्जा दान करता है। समस्याओं की जड़ तक पहुंचने का प्रयास करता है मनोवैज्ञानिक विधियों द्वारा। साहित्यकार अपनी कृतियों में कविता कहानी तथा गीत व्यंग के माध्यम से सकारात्मक दृष्टिकोण प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से प्रदान करता है। वही रचना लोकप्रियता के झंडे गाने में सफल होती है जिसमें स्वयं का जीवन दिखाई देता है। यथार्थ रचनाएं आत्मा में गहनता से उतरती चली जाती है। साहित्य में मनोविज्ञान सहज ही समाविष्ट होता जा रहा है। जीवन फूलों की सेरी नहीं है, मानव को विभिन्न मनोदशाओं से गुजरते हुए अपने लक्ष्य की प्राप्ति होती है। चिंता एकाकीपन अनास्था निराशा कुंठा उठन तथा अपने अस्तित्व की जंग जीतना ही सुखद मंजिल है। मानव को अवस्थाओं तथा लिंगों में विभाजित किया, स्त्री पुरुष बालक वृद्ध जन तथा अन्य संबंधों को साहित्य की विभिन्न विधाओं में मनोविज्ञान के रंगों को प्रस्तुत करना लघु प्रयास किया है। आप सभी का आशीर्वाद तथा सहयोग चाहती हूँ। वर्तमान में नारी
अपने अस्तित्व की पहचान के प्रति जागरूक हुई है। वह जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में सफलतापूर्वक कदम बढ़ा रही है। अब नारी अबला नहीं है, सबला बन चुकी है। गीतकार वीरेंद्र मिश्र का गीत नारी की आशावादिता को दर्शाता है। देते उपदेश ऐश करते व्यक्तित्व, देते उपदेश ऐश करते व्यक्तित्व, जागा है नारी का सोया अस्तित्व। रेशमी दुपट्टों की झूलती ध्वजा फहराती दफ्तर पर तन सजा धजा। स्त्री के जीवन के संघर्ष तब और अधिक बढ़ जाते हैं जब वह मध्यवर से संबंधित होती है। पारिवारिक जिम्मेदारियों का निर्वाह करने के लिए वह नौकरी करती है। ऐसे में पुरुष सहकर्मियों के लिए कभी कभी ऐसी वस्तु समझ ली जाती है जो सहज सुलभ प्राप्त हो सकती है। यदि हम 25 वर्ष की महिला को देखते हैं, दुनिया की नजर में वह खटकती है यदि उस युवती का विवाह ना हुआ हो। हिंदी कथाकार माननीय ममता कालिया जी की कहानी 25 साल की लड़की से कुछ पंक्तियां उद्धृत करती है। लड़कियों का चरित्र तो वह ही नहीं गया, लड़कियों का हेलो मैडम, हेलो सुरति मैडम, हेलो आपका कुछ भी आवाज नहीं आ रहा है मैडम। हेलो सुरति मैडम, हेलो आपका आवाज नहीं आ रहा मैडम यहाँ पे कुछ भी। मैडम जस्ट वियर ए हेडफोन। हेलो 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 मैडम हेडफोन लगाइए ना। हेलो हेलो मैडम हेडफोन लगाइए आणि आपका माइक जरा दूर रखिए। हेलो मैडम आपका हेडफोन लगाइए ना। हेलो हेलो सुरति मैडम, सुरति मैडम आपको आवाज आ रहा है मेरा। हेलो सुरति मैडम, सुरति मैडम हेलो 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 सुरति मैडम, हेलो आपका आवाज नहीं आ रहा मैडम। सुरति मैडम हेलो हेलो
हेलो हेलो सुरीति मैडम प्लीज योर हेडफोन हेलो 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 सुरीति मैडम हेलो हेलो आपको हमारा आवाज आ रहा है क्या मैडम सुरीति मैडम हेलो हेलो सुरीति मैडम हेलो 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 सुरीति मैडम हेलो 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 मैडम माधुरी मॅडम तुम्ही त्यांना डायरेक्ट फोन करा ना मोबाईल वरती फोन नाही ना घर घेत आहेत त्या कारण त्या फोन वरच बोलतायत ना ओके तरी मी त्यांना चॅट मध्ये टाकतो मॅडम फोन रिसीव्ह करा सर चॅट मध्ये टाकलं मी ओके ओके पण तो जातच नाही व्हॉट्सअपचा आधी मला चॅट बॉक्स असेल ना चॅट बॉक्स मध्ये मेसेज टाकले त्यांना मी ऑलरेडी हॅलो मॅडम आता रिसीव करतील बघा त्यांना फोन करा जोशी मॅडम हॅलो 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 आपका आवाज आ रहा है मॅडम अभी हॅलो येस यू आर ऑडिबल मॅडम जी अब मैं शुरू करू या मॅडम यू कैन स्टार्ट आई हैव टू पुट माय इयरफोन और नॉट येस मॅडम अभी आपका आवाज अच्छे से आ रहा है मॅडम अभी नहीं अभी अभी मैंने वो नहीं किया है इयरफोन लगाऊं कि नहीं लगाऊं नहीं मत लगाओ मैडम अभी एकदम अच्छे से आवाज आ रहा है आपका नहीं तो क्या फिर से शुरू करूं आई फील एम्बैरेस्ड नो फिर से शुरू कर सकते हैं मैडम कोई प्रॉब्लम नहीं अच्छा ठीक है ओके अभी एकदम क्लियर आवाज आ रहा है मैडम आपका मैडम यू कैन स्टार्ट योर वीडियो मैडम
हेलो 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 मैडम आवाज आ रहा है मैडम मेरा हेलो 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 आवाज आ रही है यस मैडम बहुत क्लियर है मैडम आवाज यू कैन स्टार्ट योर सेशन नाउ आपको मेरा ऑडियो दिख रहा है यस मैडम आपको वीडियो दिख रहा है मैडम अच्छे से कोशिश करती हूँ कि समेटने के लिए नहीं अभी एकदम क्लियर है मैडम अभी कुछ प्रॉब्लम नहीं है ओके समाज और मनोविज्ञान मानव के व्यवहार का अध्ययन ही मनोविज्ञान है मन की गहराई में उतरकर अवचेतन में छिपी शक्तियों को पहचानकर जब हम अवचेतन में छिपी शक्तियों को पहचानकर जब हम उसे व्यवहारिक धरातल पर लाकर प्रयोग करना प्रारंभ कर देते हैं तो अपने क्षेत्र विशेष में चमत्कारिक परिणाम देने लगते हैं साहित्य मनोविज्ञान का बहुत गहरा संबंध है जो साहित्यकार समाज में व्याप्त समस्या को ही मात्र न उभारे अपितु उसका समाधान भी प्रदान करे ऐसा साहित्य कल्पनाओं से अलग होता है कल्पनाओं से मनोरंजन तो पाठक कर सकता है परंतु जीविषा की लौ नहीं जला सकता है आप कृपया मुझे बताएं आवाज आ रही है थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आने लगा है मैडम अभी बाद में पहले एकदम क्लियर आवाज था आपका कृपया बताएं आवाज आ रही है नहीं थोड़ा सा डिस्टर्बेंस है मैडम लेकिन इतना चल सकता है थोड़ा सा स्टार्ट करिए मैडम कैसे हेलो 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 मैडम हेलो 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 अभी आपका वीडियो स्टॉप हो चुका है मैडम अभी हेलो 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 मैडम हेलो हेलो मेरा आवाज आ रहा है मैडम आपको हेलो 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 हेलो
सर आवाज सुन रहे हैं? माधुरी मैडम तुमचा आवाज येतोय व्यवस्थित? हॅलो हॅलो माधुरी मॅडम तुमचा आवाज बंद झालाय. हॅलो माधुरी मॅडम तुमचा आवाज बंद झालाय तिकडून. आधी येत होता. एक मिनिट. हा अनम्यूट करा, अनम्यूट करा. हा हा बोला बोला. आता डॉक्टर सुरीति रघुनंदन से संपर्क नहीं हो रहा है इसीलिए हम उनके व्याख्यान को टेक्निकल सपोर्ट मिलने के बाद थोड़ी देर से जो है वह करेंगे. अभी हमारे अगले मेहमान जो है वह जूम में पधार चुके हैं. उसके पहले मैं हमारे बीज भाषण के वक्ता हेन्ज वर्नर जी को धन्यवाद देती हूँ. वे उन्होंने हमें सुबह से बहुत समय दिया, हमारे साथ बने रहे और हमें अपने विचारों से अवगत कराया. सर एक बार फिर से धन्यवाद और हम चाहेंगे कि हमारी बातचीत जो है वह आगे भी चलती रहे. अब मैं अगले सूत्र जो है वह मराठी के प्राध्यापक समीर वैरागी सर को सौंपती हूँ. वे आए और अपने वक्ता का परिचय दे. प्राध्यापक समीर वैरागी धन्यवाद. सुस्वागतम. साहित्य आणि इतर मानवीय विद्या शाखा यांच्यातील सहसंबंध या विषयावर आयोजित या आंतरराष्ट्रीय वेबसंवादाच्या वेबसंवादामध्ये आपल्या सर्वांचं सहभागितांचं हार्दिक स्वागत आहे. मराठी विभाग हा इस्माइली महाविद्यालयाचा एक महत्वाचा विभाग आहे आणि या विभागाला अत्यंत महत्वाची अशी पार्श्वभूमी लाभलेली आहे. शंकर वैद्य यांच्यासारखा एक श्रेष्ठतम मराठी गीतकार या विभागामध्ये काही काळ विभाग प्रमुख होते. त्याशिवाय मराठीतले नामवंत समीक्षक अंबवा धोंड ज्यांना ज्ञानेश्वरीची लौकिक सृष्टीसाठी साहित्य अकादमी पुरस्कार मिळाला, या समीक्षकाने देखील या विभागामध्ये अध्यापन केलेलं आहे. तर या विभागाच्या मार्फत आणि मराठी विषयाच्या अनुषंगाने पीएल श्रॉफ महाविद्यालय चिंचणी तालुका डहाणू जिल्हा पालघर या ठिकाणी मराठीचं अध्ययन आणि अध्यापन करणारे प्राध्यापक ज्ञानेश्वर भोसले हे साहित्य आणि तत्वज्ञान या विषयावर आपलं चिंतन मांडणार आहेत. त्यांचा जो विषय आहे साहित्य आणि तत्वज्ञान एक अनुबंध, तर या विषयावर ते आपलं चिंतन मांडतील. मी त्यांचा परिचय करून देतो. सरांचं संपूर्ण नाव आहे प्राध्यापक ज्ञानेश्वर हनुमंतराव भोसले. त्यांनी पुणे विद्यापीठातून एमए एमफिल पीएचडी यासारख्या पदव्या प्राप्त केलेल्या आहेत. त्यांनी अनेक पुस्तकांचं लेखन केलेलं आहे, त्यामध्ये प्रामुख्याने रमेयाची उद्याने हा वैचारिक लेखसंग्रह, अपूर्ण परीघ हा ललित लेखसंग्रह, अभंग भास हे समीक्षा हा समीक्षात्मक ग्रंथ आणि शब्द पालवी संपादन ही महत्वाचे ग्रंथ त्यांनी त्यांचं लेखन केलेलं आहे किंवा शब्द पालवी या ग्रंथाचं त्यांनी संपादन केलेलं आहे. त्यांनी अनेक वाङ्मयीन नियतकालिकांमधून आणि वर्तमानपत्रांमधून स्वतःचे लेख प्रसिद्ध केलेले आहेत. त्यांचं स्वतःचं ज्ञानार्णव प्रकाशन हे एक प्रकाशन गृह आहे. त्यामार्फत त्यांनी अनेक नवोदित लेखकांना प्लॅटफॉर्म उपलब्ध करून दिलेला आहे. याशिवाय निवेदक म्हणून देखील ते अनेक ठिकाणी अनेक कार्यक्रमांचं निवेदन करण्याचं कार्य करतात. प्रामुख्याने सावित्रीबाई फुले पुणे विद्यापीठ या ठिकाणी विद्यावाणी रेडिओ केंद्र या ठिकाणी त्यांनी अनेक वेळा निवेदक म्हणून कार्य केलेलं आहे. त्यांनी अनेक ठिकाणी व्याख्याने दिलेली आहेत. त्यांना अनेक पुरस्कार प्राप्त आहेत, प्रामुख्याने राष्ट्रीय राज्यस्तरीय जिल्हास्तरीय आणि विद्यापीठ पातळीवर त्यांना अनेक पारितोषिकं प्राप्त झालेली आहेत. त्यांना पुणे विद्यापीठामध्ये ते एम ए मराठीच्या परीक्षेमध्ये सर्वप्रथम आले होते. त्यासाठी त्यांना सौ उषा श्याम टिळक स्मृती सुवर्ण पदक प्राप्त झालं 2010 मध्ये. त्याशिवाय एम फिल
पदवी साठी त्यांना सुहासिनी लघु पुरस्कार 2017 साली प्राप्त झाला. तर मी सरांचं हार्दिक स्वागत करतो आणि त्यांना साहित्य आणि अनुबंध, साहित्य आणि तत्वज्ञान एक अनुबंध या विषयावर चिंतन आणण्यासाठी आमंत्रित करतो. धन्यवाद. धन्यवाद सर. आवाज येतोय? येतोय सर. तुमचा आवाज येतोय सर. ओके. व्हिडिओ व्यवस्थित आहे? व्हिडिओ पण व्यवस्थित आहे सर, काही प्रॉब्लेम नाही. करू मग सुरुवात? या, तुम्ही सुरू करू शकता सर. नमस्कार. आजच्या या आंतरराष्ट्रीय वेबिनार मध्ये उपस्थित असलेल्या सर्व श्रोत्यांचं आणि आयोजकांचं, संयोजकांचं, सूत्रसंचालकांचं मी प्रथमतः मनपूर्वक आभार मानतो. त्यांनी एका अतिशय महत्वाच्या आणि घडून आणण्याच्या निमित्तानं हे वेबिनार ठरवलं आणि त्यानिमित्तानं इस्माईल युसुफ महाविद्यालयाचे मराठी विभागाचे सर्व प्राध्यापक वृंदांचे मी मनपूर्वक आभार मानतो. आणि मला दिलेला जो विषय आहे की साहित्य आणि तत्वज्ञान यांचा अनुबंध, तो तुमच्यासमोर मी मांडण्याचा प्रयत्न करतो. मुळात साहित्य आणि तत्वज्ञान या दोघांचा अनुबंध किंवा परस्पर संबंध कधीपासूनचा आहे याचा विचार केला तर आपल्याला एक मजेशीर अशी म्हण आठवते, म्हणजे कोंबडं आधी म्हणावं का अंड आधी म्हणावं या प्रश्नाचं जसं उत्तर सोडवता येत नाही त्याप्रमाणेच तत्वज्ञान आधी की साहित्य आधी याही प्रश्नाचं उत्तर आपल्याला उलगडता येणार नाही. कारण तत्वज्ञान जेव्हा जेव्हा व्यक्त होतं तेव्हा ते कोणत्या तरी साहित्यातूनच आविष्कृत होत असतं आणि साहित्य जेव्हा जेव्हा आविष्कृत होत असतं तेव्हा ते कोणतं ना कोणतं तरी तत्वज्ञान ही सूचितच करत असतं. या अर्थानं तत्वज्ञान आणि साहित्य या दोघांचा अनुबंध हा खूप जुन्या काळापासूनचा आहे. हा समांतर अशा प्रकारचा संबंध राहिलेला आहे आणि त्या संबंधाच्या दृष्टीने विचार केला तर आपल्याला सुरुवातीला या दोन संकल्पनांची व्याख्या थोडीशी लक्षात घ्यावी लागते. म्हणजे हे जरी खरं असलं की तत्वज्ञान आणि साहित्य या दोन्ही स्वतंत्र अशा संकल्पना आहेत पण तरी सुद्धा त्या परस्परावलंबी आणि परस्पर संबंधित अशा प्रकारच्या आहेत. म्हणजे तत्वज्ञानाची एक जर व्याख्या आपण चाळली म्हणजे मेपुरे यांनी विश्वकोशांमध्ये ज्या काही तत्वज्ञानाच्या व्याख्या दिलेल्या आहेत किंवा तत्वज्ञानाचं कार्य, तत्वज्ञानाची वैशिष्ट्य जी काही त्यांनी प्रतिपादन केलेली आहेत ती व्याख्या आपण साहित्याच्या अनुषंगानं जर तपासून बघितली तर आपल्या असं सहज लक्षात येतं की तत्वज्ञानाच्या बऱ्याचशा व्याख्या या साहित्याच्या व्याख्यांना अनुकूल ठरणाऱ्या अशा आहेत. अनेकदा साहित्याचं कार्य आणि तत्वज्ञानाचं कार्य, तत्वज्ञानाची उद्दिष्ट आणि साहित्याची उद्दिष्ट या दोघांमध्ये सुद्धा आपल्याला बरंचसं साम्य असल्याचं लक्षात येतं. एक उदाहरण म्हणून सांगायचं झालं तर तत्वज्ञानाचं स्वरूप काय, तर इतर मानवी शाखांशी असलेला संबंध उपस्थित करणं आणि स्वतःच्या स्वरूपासंबंधी सुद्धा प्रश्न उपस्थित करणं हे तत्वज्ञानाचं एक महत्वाचं आणि मूलभूत अशा प्रकारचं वैशिष्ट्य आहे. म्हणजे उदाहरणादाखल घ्यायचं झालं तर गणित विषय हा स्वतःच्या अस्तित्वासंबंधी किंवा स्वतःचा इतर ज्ञानशाखांशी असलेल्या संबंधांविषयी कधीही प्रश्न उपस्थित करत नाही, परंतु तत्वज्ञान मात्र आपला अन्य ज्ञानशाखांशी काय संबंध आहे आणि आपल्याही अस्तित्वाचं किंवा आपल्या तत्वज्ञानाचं स्वरूप काय आहे याची चिकित्सा तत्वज्ञान करत असतं. आणि याच अनुषंगानं मग वेगवेगळ्या ज्ञानशाखांशी साहित्याचा म्हणजे तत्वज्ञानाचा अपरिहार्यपणे संबंध प्रस्थापित होत असतो. म्हणजे कसं की स्वतःचा अनुभव आणि व्यवहार यांची चिकित्सा करण्याची प्रवृत्ती आणि कुवत याच्यातून खऱ्या अर्थानं तत्वज्ञानाचा उदय होत असतो. आणि या उदयाबरोबरच साहित्य जेव्हा अन्य ज्ञानशाखांशी आणि त्या ज्ञानशाखांच्या संपर्कामध्ये येतं तेव्हा आपोआपच विज्ञानाचं तत्वज्ञान, गणिताचं तत्वज्ञान, धर्माचं तत्वज्ञान, राजकीय तत्वज्ञान, कायद्याचं तत्वज्ञान, शिक्षणाचं तत्वज्ञान, इतिहासाचं तत्वज्ञान आणि साहित्याचं तत्वज्ञान असे शब्द आपण वापरतो. या सगळ्या संकल्पनांवरून आपल्याला तत्वज्ञान या विषयाचा अन्य सामाजिक शास्त्रांशी काय संबंध आहे ही गोष्ट लक्षात येते. म्हणजे मी आयोजकांनी जो विषय ठेवला त्या विषयाच्या अनुषंगाने आयोजकांचं खरंच कौतुक करतो की या ज्ञानशाखांचा जो परस्पर अनुबंध आहे, संबंध आहे, तो उलगडवणं आणि वेळोवेळी त्या संबंधांची पुनरावृत्ती करणं ही एक अनिवार्य आणि अपरिहार्य गोष्ट आहे आणि ती करण्याच्या दृष्टीनं अशा चर्चासत्रांचं उपयोजन अतिशय आवश्यक आहे आणि या दृष्टीनं हा विषय अतिशय महत्वाचा आहे. माझा जो विषय आहे तो साहित्य आणि तत्वज्ञान यांचा अनुबंध मांडणं.
म्हणजे तत्वज्ञानाचं जे प्रमुख कार्य सांगितलं जातं की विश्वाची उत्पत्ती कशी झाली त्याचा उलगडा करणं, माणसाची उत्पत्ती कशी झाली त्याचा उलगडा करणं, माणसाचा आणि आजूबाजूच्या जगाचा विश्वाचा संबंध कसा आहे त्याचा उलगडा करणं, माणसाचा इतर माणसांशी, इतर देशांशी, राष्ट्रांशी, समाजाशी कसा संबंध असावा हे निश्चित करणं, आणि त्याचबरोबर माणसाच्या जगण्याची एक आदर्श अशी नीतिमत्ता ठरवणं हे काम प्रामुख्यानं तत्वज्ञान करत असतं. आणि आपण साहित्याच्या अनुषंगानं तत्वज्ञानाची व्याख्या तपासली तर साहित्यही बऱ्याच अंशानं हेच करत असत. साहित्य सुद्धा अस्तित्वाच्या शोध घेण्याचा प्रयत्न करत असतं, माणसाच्या अस्तित्वाचा शोध घेण्याचा प्रयत्न करत असतं, सभोवतालच्या अस्तित्वाशी माणसाचा असलेला संबंध तो शोधण्याचा प्रयत्नही साहित्य करत असतं, माणसाच्या जगण्याची एक आदर्श मूल्य तत्वे, एक नीती नियम मांडण्याचा प्रयत्न सुद्धा साहित्य करत असतं. याही अर्थानं साहित्याच्या व्याख्या आणि तत्वज्ञानाची व्याख्या यांमध्ये बरंच जवळचं आणि अतूट असं नातं असल्याचं आपल्या सहज पद्धतीनं लक्षात येत. म्हणजे आणखी एका अर्थानं आपल्याला साहित्य आणि तत्वज्ञान यांचा अनुबंध तपासता येतो. मुळात तत्वज्ञानाची सुरुवात आणि साहित्याची सुरुवात किंवा दोघांची निर्मिती प्रक्रिया जी आहे ती सुद्धा बऱ्याच प्रमाणामध्ये सारखी आहे. कारण माणूस हा आजूबाजूच्या निसर्गाबद्दल कुतूहलाची भावना व्यक्त करतानाच मनामध्ये एक प्रकारची भीती सुद्धा बाळगून असतो आणि या भीतीतूनच तत्वज्ञानाचा जन्म होत असतो. आणि साहित्य सुद्धा आपल्या आजूबाजूला असलेल्या अस्तित्वाबद्दल निर्माण झालेल्या प्रश्नांचा उलगडा करण्याच्या दृष्टीनं आपल्या मनात या अस्तित्वाला बघून निर्माण झालेले जे काही अनुभव आहेत ते व्यक्त करण्याच्या दृष्टीनं अस्तित्वात येत असतं, निर्माण होत असतं. या दृष्टीनं विचार केला तर साहित्य देखील माणसाची चिकित्सक वृत्ती आणि निर्मितीशीलता यांचाच आविष्कार असतं. याबरोबरच मानवी जीवनाच्या अंतिम चौकटीशी भिडत राहण्याचा प्रयत्न विश्वाचं स्थान काय, कोणत्या मूलभूत प्रेरणा आणि शक्ती यांच्या अनुषंगानं माणसाची प्रकृती सिद्ध झाली आहे, व्यक्तीचं समाजाशी नातं काय, मानवी जीवनाचं साकल्य कशात आहे, मानवी ज्ञान व ज्ञेय वस्तू यांचा संबंध काय, या प्रश्नांची उत्तरं शोधणं हे तत्वज्ञानाप्रमाणेच साहित्याचं सुद्धा कार्य आहे. या दृष्टीनं आपल्याला हा संबंध तपासता येतो. आणखी एक धागा आपल्याला या अनुबंधाचा सापडतो तो म्हणजे वात्स्यायनानं तत्वज्ञानाची जी व्याख्या केलेली आहे त्या व्याख्येशी सुद्धा आपल्याला साहित्याची व्याख्या पडताळून पाहता येते. म्हणजे वात्स्यायन असं म्हणतो की सत असत यांचं परिपूर्ण आणि यथार्थ ज्ञान ज्या आधारे करून घेता येतं त्याला तो तत्वज्ञान असं म्हणतो. साहित्य सुद्धा सत्य असत्य यांचं ज्ञान देण्याच्या दृष्टीनं निर्माण होत असतो. आजूबाजूला जे काही जाणवतं त्यामध्ये खरं काय खोटं काय, खऱ्याचं खरेपणानं ज्ञान देणं आणि खोट्याचं खोटेपणानं ज्ञान देणं हे कार्य एका अर्थानं साहित्य सुद्धा करत असत. ही गोष्ट खरी आहे की साहित्याची अभिव्यक्ती वेगळी आहे, तत्वज्ञानाची अभिव्यक्ती वेगळी आहे, दोघांचं आविष्करण वेगळं आहे, दोघांची शैली वेगळी आहे, परंतु या व्यक्त होण्याच्या शिवायच्या बऱ्याचशा गोष्टी या दोघांमधला एकतेचा अनुबंध आपल्याला सहज पद्धतीनं सूचित करत असतात. अगदी तत्वज्ञान आणि साहित्य या दोघांची सुरुवातपासूनची एक जर पडताळणी केली आपण तरी सुद्धा हा अनुबंध आपण सहज पद्धतीनं डोळ्यासमोर ठेवू शकतो. म्हणजे कसं की संस्कृत भाषा ही जगातली सर्वात प्राचीनतम भाषा मानली जाते आणि या अर्थानं ऋग्वेद हा जगातला सगळ्यात प्राचीनतम असा ग्रंथ मानला जातो. या ग्रंथामध्ये सूक्त आहेत, ज्या सूक्तांमधून विश्वाचं रहस्य उलगडण्याचा प्रयत्न करण्यात आलेला आहे. आपल्या स्वभोवतीच्या निसर्गाविषयीचं भय आणि आपल्या भोवतीच्या माणसांविषयीचं भय अशा स्ट्रेंज जगात वावरत असताना मनुष्य ज्या भयाने ग्रस्त होतो त्यातूनच तत्वज्ञान आणि साहित्य उत्पन्न होत असतं. हीच गोष्ट संस्कृत भाषेच्या संदर्भामध्ये जशी लागू पडते तशीच लॅटिन, ग्रीक, झेन अवेस्ता, प्राचीन फारसी, अरबी, पाली या अर्धमागधी या प्राकृत भाषा आणि कन्नड, तेलुगू, मल्याळम या भारतीय द्रविडी भाषा इतकंच नाही तर हिंदी, मराठी, बंगाली या आधुनिक आर्य भाषांमधील सुरुवातीच्या काळातलं साहित्य जर आपण तपासलं तर आपल्या असं लक्षात येतं की हे सुरुवातीच्या काळातलं साहित्य हे निसर्गाचा उलगडा करण्याच्या दृष्टीनंच निर्माण झालेलं होतं. म्हणजेच काय, साहित्य मग ते कोणत्याही भाषेतलं असो ते जेव्हा निर्माण होतं तेव्हा ते खऱ्या अर्थानं
एक तत्वज्ञान निर्माण करण्याच्या दृष्टीने निर्माण होत असत. आपली वेद उपनिषद पुराण यांची या अनुषंगाने आपल्याला तपासणी करता येईल. व्यासाने निर्माण केलेल्या चार वेदांचा जर आपण अभ्यास केला तर त्या वेदांमधून सुद्धा ही सृष्टी उलगडण्याचाच प्रयत्न आपल्या ऋषीमुनींनी भारतीय ऋषीमुनींनी केल्याचं आपल्या सहज लक्षात येतं. परंतु या वेद उपनिषदांचं आणखी एक महत्वाचं वाङ्मयीन अंग सुद्धा आपण दुर्लक्षून चालणार नाही. त्याच्यामध्ये असलेली गेयता असेल, त्याच्यामधलेला असलेला प्रास असेल, त्याच्यातून व्यक्त होणारी जीवनसूत्र असतील, त्याच्यातून व्यक्त होणारा आशय असेल, त्यातून उलगडणारा माणूस असेल, त्या काळातल्या माणसाचा निसर्गाशी असलेला अनुबंध असेल, या बऱ्याच दृष्टीनं वेद उपनिषद पुराण यांना आपण तत्वज्ञानाबरोबरच साहित्य सुद्धा म्हणत असतो. म्हणजे तत्वज्ञानाच्या क्षेत्रामध्ये जसा यांचा अभ्यास होतो तसाच साहित्याच्या क्षेत्रामध्ये सुद्धा यांचा अनिवार्य पद्धतीने अभ्यास होतो. आणखी एक महत्वाची गोष्ट आपल्याला इथं जाणवते की ज्या काळातला इतिहास, ज्या काळातली संस्कृती आपल्या समोर उपलब्ध नसते, उपस्थित नसते, अशा काळामध्ये साहित्य ही संस्कृती उलगडण्याच्या दृष्टीनं, ती समोर आणण्याच्या दृष्टीनं आपल्याला मदत करत असतं. आणि या दृष्टीनं आपल्याला विशेषतः पुराणांची मदत आपल्याला घेता येते. कारण पुराणांची मांडणी ही बरीचशी कथात्मक स्वरूपाची आहे आणि सर्वसामान्य माणसाला समजेल अशा पद्धतीनं त्यांची मांडणी करण्यात आलेली आहे. म्हणजे थोडक्यात काय तर वेद असतील, उपनिषद असतील, पुराण असतील यांनी सुद्धा तत्वज्ञान सांगत सांगत साहित्याच्या अभिव्यक्तीचा पर्याय मात्र स्वीकारल्याचं आपल्या सहज लक्षात येतं. त्याच्यानंतर आपण दोन महापुराणांचा किंवा महाकाव्यांचा प्रामुख्याने विचार करू, रामायण महाभारत असेल, तर भारतीय तत्वज्ञानावरती या दोन महापुराणांचा मोठा प्रभाव राहिलेला आहे. इतकंच नाही तर अन्य सर्व हिंदू धर्मीय वाङ्मयावर आपल्याला या महाकाव्यांचा प्रभाव पडलेला दिसतो. मग या महाकाव्यांना तत्वज्ञानात्मक ग्रंथ म्हणायचे का साहित्यात्मक ग्रंथ म्हणायचे हा जर प्रश्न आपण चर्चेला घेतला तरी आपल्याला साहित्य आणि तत्वज्ञान यांमधला अनुबंध सहज लक्षात येईल. कारण महाभारतामध्ये वेगवेगळ्या ठिकाणी तत्वज्ञानाची पेरणी केली गेलेली आपल्या सहज लक्षात येईल. म्हणजे भगवद्गीता असेल किंवा उद्धव गीता असेल, हा तत्वज्ञानाचा सार असलेला जो भाग आहे तो महाभारतामध्येच आलेला आहे. आणि हेच साररूप असं तत्वज्ञान महाभारतामध्ये वेगवेगळ्या घटना प्रसंगांच्या माध्यमातून, वेगवेगळ्या संवादांच्या माध्यमातून, वेगवेगळ्या पात्रांच्या माध्यमातून, ही पात्र विशिष्ट प्रसंगाला कशी सामोरी जातात, त्यांना काय प्रतिक्रिया देतात, या सगळ्या गोष्टींमधून हे तत्वज्ञानाचं एका अर्थानं आविष्कृत करण्याचा प्रयत्न आपल्या जुन्या काळामध्ये लोकांनी केल्याचं आपल्या लक्षात येतं. इतकंच नाही तर जी आपली सुरुवातीची साहित्यशास्त्र आहे, म्हणजे संस्कृत साहित्यशास्त्र जर उदाहरणादाखल घेतलं तर या संस्कृत साहित्यशास्त्रांवरती सुद्धा तत्वज्ञानाचा मोठा प्रभाव असल्याचं आपल्या लक्षात येतं. म्हणजे साहित्याच्या वेगवेगळ्या ज्या व्याख्या करण्यात आलेल्या आहेत त्या सगळ्या व्याख्या सुद्धा साहित्य आणि तत्वज्ञानाचा एक अनुबंधच व्यक्त करणाऱ्या आहेत. म्हणजे कलावादी अंगाने व्यक्त करणाऱ्या व्याख्या असतील, जीवनवादी अंगाने साहित्याची व्याख्या व्यक्त करणाऱ्या व्याख्या असतील, तर या दोन्ही व्याख्यांमध्ये तत्वज्ञान हा आपल्याला अपरिहार्य भाग असल्याचं सहज पद्धतीने लक्षात येतं. आणि म्हणूनच आपल्या नाट्यकलेला पंचमवेद अशी उपमा भरताने दिल्याचं आपल्या सहज लक्षात येईल. यशोधराने सुद्धा साहित्याची व्याख्या करताना काव्यकरण विधी म्हणजे काव्य रचना करण्याचा विधी असं साहित्याच्या संदर्भामध्ये, साहित्यशास्त्राच्या संदर्भामध्ये म्हटलेलं आहे. प्लेटो अरिस्टॉटल या पाश्चात्य विचारवंतांची सुद्धा साहित्या संदर्भातली जी काही चिकित्सा उपलब्ध आहे ती तपासून बघितली तरी आपल्याला हीच गोष्ट लक्षात येते. प्लेटो आणि अरिस्टॉटल यांनी अनुकृती सिद्धांत जो साहित्याच्या संदर्भामध्ये मांडला, भलेही त्यांची मतं अनुकृतीच्या संदर्भामध्ये परस्पर भिन्न असली, विरोधी असली, तरी एक विशिष्ट प्रकारचं तत्वज्ञान त्यांनी अनुकृतीच्या माध्यमातून सांगितलं. आणि बऱ्याच अर्थानं हे तत्वज्ञान साहित्याचं तत्वज्ञान सुद्धा म्हणून अभ्यासलं जातं. याही दृष्टीनं आपल्याला प्राचीन काळापासून साहित्य आणि तत्वज्ञान यांचा अनुबंध मांडण्याचा प्रयत्न साहित्यशास्त्राच्या साहित्य विचारांच्या अनुषंगाने सुद्धा झाला असल्याचं लक्षात येईल. म्हणजे हाही विषय खूप बराचसा मोठा आहे, परंतु अधिकाधिक विषयांना पुसटसा स्पर्श करत करत आपला विषय स्पष्ट करणं हा मी माझ्या विषयाचा प्रामुख्यानं केंद्रबिंदू मानलेला आहे. आणखी एक महत्वाची गोष्ट जी आपण भारतीय मराठी साहित्याच्या अनुषंगाने तपासून बघता येतो ती गोष्ट म्हणजे मराठीतल्या साहित्याची सुरुवात जर आपण तपासली तर त्या सुरुवातीपासूनच आपल्याला तत्वज्ञानाचा मराठी साहित्यावरचा प्रभाव हा अनिवार्यपणे तपासून बघावा लागतो. कसा तर मराठीतला आद्य ग्रंथ जो मुकुंदराजांचा विवेक सिंधू आपण मानतो, हा विवेक सिंधू काय आहे तर या विवेक सिंधू मध्ये तत्वज्ञानातला पंचीकरण हा जो एक भाग आहे
तो भाग किंवा ते पंचकरणी तत्वज्ञान मांडण्याचा प्रयत्न करण्यात आल्याचं आपल्या लक्षात येईल. ज्ञानेश्वरांची ज्ञानेश्वरी काय, तर त्याच्यामध्ये सुद्धा जे अद्वैत तत्वज्ञान आहे ते अद्वैत तत्वज्ञान मांडण्याच्या दृष्टीनंच ज्ञानेश्वरीची निर्मिती झाल्याचं लक्षात येईल. महानुभावांचं लीळा चरित्र उदाहरणादाखल घेता येईल. या ग्रंथाच्या आधारावर निर्माण झालेले दृष्टांतपाठ असतील, सूत्रपाठ असतील, ते ग्रंथ काय सूचित करतात की या लीळा चरित्र ग्रंथांमध्येच तत्वज्ञानाचा एक वेगळा भाग होता आणि तो भाग वेगळा करून सूत्रपाठांमधून मांडण्यात आलेला होता. म्हणजेच काय, एक गोष्ट आपल्या लक्षात आली असेल हे सगळं विवेचन ऐकताना की साहित्यामध्ये आणि तत्वज्ञानामध्ये एक मूलभूत स्वरूपाचा फरक आहे. साहित्याची तत्वज्ञानाला का मदत घ्यावी लागते याचं कारणही आपल्याला इथं उलगडून दाखवता येईल. मुळात तत्वज्ञान हे संश्लेषणात्मक असतं आणि साहित्य हे विश्लेषणात्मक असतं. म्हणजेच काय, तर तत्वज्ञान हे सैद्धांतिक असतं, सार रूप असतं, नेमकं असतं आणि म्हणूनच ते बऱ्याचदा दुर्बोध, अनाकलनीय आणि सर्वसामान्य माणसाला आवाक्यात येणार नाही अशा स्वरूपाचं असतं. परंतु कोणतंही तत्वज्ञान मांडणाऱ्या तत्ववेत्त्याला आपलं तत्वज्ञान अधिकाधिक लोकांनी स्वीकारावं ही अपेक्षा असतेच. मग आपण सांगितलेलं तत्वज्ञान लोकांना समजेल, पचेल, उमगेल, आपल्या तत्वज्ञानाचा अधिकाधिक लोक आचरण करतील यासाठी काय केलं जावं याचा जेव्हा विचार तत्ववेत्ते करतात तेव्हा त्यांना साहित्याचा आधार घेणं अपरिहार्य ठरतं. ज्ञानेश्वरीचं उदाहरण घ्यायचं झालं तर भगवद्गीता हा एक तत्वज्ञानात्मक ग्रंथ आहे. हिंदू धर्माचं तत्वज्ञान सार रूपानं त्याच्यामध्ये सांगण्यात आलेलं आहे. परंतु हे तत्वज्ञान जेव्हा ज्ञानेश्वरीच्या रूपानं आविष्कृत होतं तेव्हा 700 श्लोकाचं विवेचन 9000 ओव्यांमध्ये करावं लागतं आणि म्हणून ज्ञानेश्वरी ही विश्लेषणात्मक बनते. म्हणजे सांगितलेला सिद्धांत हा वेगवेगळ्या दृष्टांतांनी व्यक्त करणं हे साहित्याचं काम आहे. या अर्थानं साहित्य विश्लेषणात्मक असतं. आता ही ज्ञानेश्वरीतली कसोटी आपण सगळ्या बऱ्याचशा साहित्याला प्रामुख्यानं साहित्याच्या संदर्भामध्ये तपासून बघू शकतो. म्हणजेच काय, तर सैद्धांतिक भाग जो आहे तत्वज्ञानातला तो उलगडण्याच्या दृष्टीनं साहित्य आपल्याला मदत करत असतं. इतकंच नाही तर तत्वज्ञानाच्या क्षेत्रामध्ये निर्माण होणाऱ्या ज्या गुंतागुंतीच्या समस्या आहेत, म्हणजे तत्वज्ञानाचं उपयोजन करताना ज्या काही सूक्ष्म पद्धतीच्या अडचणी निर्माण होतात किंवा त्यांना आपण एक वेगळा शब्द वापरू धर्मप्रसंग म्हणा, यक्ष प्रश्न, अशा पद्धतीची परिस्थिती जेव्हा निर्माण होते तेव्हा तत्वज्ञानाचे ते प्रश्न आपल्याला साहित्यातल्या घटनांमधून कथानकांच्या माध्यमातून आपण ती सोडवत असतो. म्हणजे भारतीय तत्वज्ञानाचं एक उदाहरण घ्यायचं झालं तर तत्वज्ञानाच्या क्षेत्रातल्या समस्या उलगडण्यासाठी बऱ्याचदा पुराणांमधल्या महाकाव्यांमधल्या घटनांचा दाखला देऊन त्या समस्या उलगडण्याचा प्रयत्न झाला असल्याचंही आपल्याला लक्षात येतं. म्हणजे यावरून सुद्धा आपल्याला हा संबंध साहित्य आणि तत्वज्ञानाचा उलगडून दाखवता येतो. ज्ञानेश्वरी प्रमाणात अन्य ग्रंथांचाही पुरावा या संदर्भामध्ये घेता येतो आपल्याला. आणखी एक महत्वाची गोष्ट अशी आहे की मध्ययुगीन काळाचा विचार केला तर आपण जे काही साहित्य मांडतोय त्या साहित्याच्या माध्यमातून एक विशिष्ट असं तत्वही लोकांना सांगावं ही भूमिका सुद्धा मध्ययुगीन काळामध्ये संत विचारामध्ये केंद्रीभूत असल्याचं आपल्या लक्षात येतं. जसं ज्ञानेश्वरांनी म्हटलं, वाचे बरवे कवित्व, कवित्वी बरवे रसिकत्व, रसिकत्वी परतत्व स्पर्शू द्यायचं. म्हणजे साहित्याच्या माध्यमातून एक विशिष्ट अशा तत्वाची अनुभूती वाचकापर्यंत आणून सोडणं, रसिकापर्यंत आणून सोडणं हे एक साहित्याचं महत्वाचं कर्तव्य साहित्यकारांनी सुद्धा मांडलेलं आहे. म्हणजे काय, तर साहित्याचा आधार घेऊन तत्वज्ञान आविष्कृत करणं आणि तत्वज्ञानाचा आधार घेऊन साहित्य आविष्कृत करणं ही परंपरा आपल्याला मध्ययुगीन काळामध्ये दिसते. इतकंच नाही तर मध्ययुगीन काळामध्ये ज्या संप्रदायातले भेद आपण व्यक्त करत असतो तेव्हा सुद्धा आपण अनेकदा तत्वज्ञानाचा आधार घेत असतो. म्हणजे वारकरी संप्रदायापेक्षा मानव संप्रदाय वेगळा कसा, तर वारकरी संप्रदाय हा अद्वैत तत्वज्ञान मानतो, मानव संप्रदाय हा द्वैतिक तत्वज्ञान मानतो. अशी विभागणी करण्याच्या दृष्टीनं सुद्धा आपण तत्वज्ञानाचाच आधार घेत असतो. कारण महानुभावांमध्ये कृष्णाला स्थान आहे, दत्तात्रेयाला स्थान आहे, बाकी बरंच तत्वज्ञान दोन्ही ठिकाणी सारखं आहे, तरी सुद्धा या दोघांमधला भेद सूचित करण्याच्या दृष्टीनं सुद्धा आपण तत्वज्ञानाचाच आधार घेत असतो. इतकंच नाही तर याच काळातलं अन्य संप्रदाय असतील, म्हणजे आधीचा नाथ संप्रदाय असेल, दत्त संप्रदाय असेल, समर्थ संप्रदाय असेल, लिंगायत संप्रदाय असेल, या संप्रदायांचं वेगळेपण सुद्धा अनेकदा वाङ्मयाच्या इतिहासकारांनी सुद्धा समीक्षकांनी सुद्धा तत्वज्ञानाच्याच आधारे हे वेगळेपण मांडण्याचा प्रयत्न केल्याचं आपल्या सहज लक्षात येईल. इतकंच नाही तर नंतरच्या काळामध्ये आलेलं ख्रिस्ती वाङ्मय असेल, इस्लामी साहित्य असेल, म्हणजे फ्रान्सिस दी ब्रिटो म्हणजे फादर क्रुआ असतील,
सेंट पीटर असतील, म्हणजे ख्रिश्चन साहित्य जे काही आहे, ख्रिश्चन लेखक जे काही आहेत, त्यांनी सुद्धा ख्रिश्चन तत्वज्ञानाचा प्रचार प्रसार करण्याच्या दृष्टीनंच मराठीमधून त्या प्रकारचं साहित्य लिहिल्याचं आपल्या लक्षात येईल. जे काही काही मुस्लिम मराठी संत कवींनी सुद्धा तो प्रभाव इस्लाम धर्म आणि हिंदू धर्माचा प्रभाव मांडण्याच्या दृष्टीने आपल्याला तो प्रभाव जाणवता येतो. इतकंच नाही तर इस्लाम धर्मीय तत्वज्ञानाचा प्रभाव परत मध्ययुगीन साहित्यावर कसा पडला हा एक स्वतंत्र वेगळा अभ्यासाचा विषय आहे. म्हणजेच काय तर मध्ययुगीन काळामध्ये सुद्धा साहित्य आणि तत्वज्ञान यांचा अपरिहार्य असा अनुबंध राहिलेला आहे आणि हा अनुबंध आविष्कृत करण्याच्या दृष्टीनं संत साहित्याचं योगदान हे अतिशय महत्वाचं राहिलेलं आहे. कारण मानवी जीवन कसं असावं, मानवी जीवनाची नैतिकता कशी असावी, मानवी समाजाशी मानवाचा संबंध कसा असावा, निसर्गाशी संबंध कसा असावा, प्राण्यांशी माणसाचा संबंध कसा असावा, माणसानं आपलं कौटुंबिक जीवन कसं राखावं, या सगळ्या प्रश्नांचा उलगडा संत साहित्यानं एका उच्च नैतिक पातळीवरती मांडल्याचा आपल्या लक्षात येईल. म्हणजे यावरून सुद्धा मध्ययुगीन साहित्याचा आपण साहित्याशी असलेला अनुबंध तपासून बघता येऊ शकतो. थोडक्यात काय आहे, एक प्रतीकात्मक किंवा उदाहरणाच्या माध्यमातून सांगायचं तर एखाद्या गोळीला जसं आपण विशिष्ट असं पोट देऊन त्या औषधाचा कडवटपणा कमी करतो त्याच पद्धतीचं काम साहित्य करत असत. म्हणजे तत्वज्ञान जर अनाकलनीय असेल, समजायला पचायला अवघड जात असेल, तर ते थोडस सोपं करून सांगण्याचं काम हे बऱ्याचदा साहित्य करत असतं. याही दृष्टीनं आपल्याला या उभयतांमधला संबंध हा जाणून घ्यावा लागतो. संत साहित्याच्या नंतरही आपण आलो तरी आपल्याला हा संबंध जसाच्या तसा असल्याचं लक्षात येईल. म्हणजे कसं, मध्ययुगीन कालखंडामध्ये म्हणजे काही किरकोळ अपवाद वगैरे, म्हणजे पंडिती वाङ्मय असेल, शाहिरी वाङ्मय, पोवाडा लावणी वाङ्मय वगैरे असेल, बखर वाङ्मय असेल, यांचा अपवाद वगळला तर बहुतांश साहित्य हे काय होतं, तत्वज्ञानात्मक म्हणजे धर्म तत्वज्ञानात्मक असा आपण शब्द वापरतो. म्हणजे आतापर्यंत जो मध्ययुगीन कालखंडाच्या संदर्भात तत्वज्ञान असा आपण शब्द वापरला त्याला तत्वज्ञानापेक्षा धर्म तत्वज्ञान असा शब्द जास्त संयुक्तिक होईल. परंतु इंग्रजांच्या आगमनानंतर मात्र या तत्वज्ञानानं धर्माची सांगड, धर्माची साथ सोडल्याचं आपल्या लक्षात येत. कारण धर्म आणि तत्वज्ञान यांचा एक अनिवार्य संबंध जो मध्ययुगीन काळात आपल्याला दिसतो तो हळूहळू कमी होत जाऊन धर्म आणि तत्वज्ञानाची फारकत झाल्याचं बऱ्याच प्रमाणात आपल्याला लक्षात येत इंग्रजांच्या आगमनानंतर. कारण इंग्रजांच्या भौतिक तत्वज्ञानाचा, भौतिक संस्कृतीचा, भौतिक ज्ञानशाखांचा प्रभाव आपल्या मराठी वाङ्मयावरती पडला आणि आपण थोडस धर्माला तत्वज्ञानापासून वेगळं केलं. पण तत्वज्ञानानं धर्माशी फारकत केलेली असली तरी साहित्याशी मात्र फारकत तत्वज्ञानाला इंग्रजांच्या आगमनानंतर सुद्धा करता आली. इंग्रजांचं आगमन झाल्यानंतर सुरुवातीचा कालखंड हा थोडासा रूपांतरित भाषांतरित वाङ्मयाचा राहिला आहे. परंतु त्या कालखंडामध्ये सुद्धा एक नवं तत्वज्ञान जाणून घेण्याचीच प्रेरणा ही या वाङ्मय निर्मितीच्या मुळाशी राहिलेली आहे. म्हणून जे इंग्रजांना भलेही भारतीय तत्वज्ञान जाणून घेण्याची त्यामागे प्रेरणा असेल किंवा भारतीयांना इंग्रजी तत्वज्ञान जाणून घेण्याची त्यामागील प्रेरणा असेल आणि नंतरच्या काळामधलं जे काही वैचारिक वाङ्मय आपल्या समोर येतं ते प्रत्यक्ष रूपाने एक तत्वज्ञानाचाच आविष्कार आहे असं आपण म्हणू शकतो. म्हणजे महात्मा फुल्यांचं साहित्य असेल, टिळकांचं असेल, आगरकरांचं असेल, श्रीम परांजप्यांचं या कालखंडातलं लेखन असेल, तर हे सगळं लेखन जे वैचारिक साहित्य होतं म्हणजे विष्णूशास्त्री चिपळूणकरांची निबंधमाला, कृष्णशास्त्री चिपळूणकर असतील, लोकहितवादींची शतपत्र असतील, हे जे काही वैचारिक वाङ्मय या कालखंडामध्ये निर्माण झालं हे एका अर्थानं तत्वज्ञानाची किंवा नव्या तत्वज्ञानाची मांडणी करणारच साहित्य होत. म्हणजे ही गोष्ट आहे, वैचारिक साहित्य हे नेहमीच तत्वज्ञानाला त्या कवी घेऊन प्रत्यक्ष वावरणारं साहित्य असतंच. परंतु इतकंच नाही तर या वैचारिक साहित्याला ललित साहित्यानं सुद्धा एक प्रकारची मदत केल्याचं आपल्या लक्षात येतं. म्हणजे मध्ययुगीन काळामध्ये जे काही वैचारिक लिखाण झालं याचा प्रभाव सगळ्या वाङ्मय प्रकारांवरती पडला. म्हणजे केशवसुतांची कविता याच प्रभावातून निर्माण झाल्याचं आपण म्हणू शकतो. म्हणजे विष्णुदास भावेंची नाटकं असतील, खाडीलकर कानिटकरांची नाटकं असतील किंवा किर्लोस्करांची नाटकं असतील, गोबदेवलांची नाटकं असतील, तर या नाटकांवरती सुद्धा केशवसूत, केशवसूत संप्रदायिक सगळे कवी यांच्यावरती सुद्धा आपल्याला प्रभाव तपासून बघता येतो. हरिनारायण आपट्यांचं सगळंच लेखन, कथात्मक असेल, विष्णू गुर्जरांचं लेखन असेल, वामजोशींच्या कथा असतील, तर या सगळ्यांवरतीच म्हणजे या काळातल्या इंग्रजांच्या आगमनानंतर जो सुरुवातीचा कालखंड साहित्याचा तपासला तर त्या साहित्यावरती सुद्धा या काळातल्या तत्वज्ञानाचा मोठा प्रभाव होता. इतकंच नाही तर वाङ्मयाच्या इतिहासकारांनी या काळातल्या साहित्यावर प्रचारकी साहित्य म्हणून आक्षेपही घेतलेला आहे. हरिभाऊ आपट्यांच्या साहित्यावरती आक्षेप घेतला गेलेला आहे. बोधवादी
साहित्याचाही आक्षेप अल्लाविकतेचा आक्षेप या साहित्यावर घेतलेला असला तरी त्या काळातलं तत्वज्ञान आविष्कृत करण्यासाठी या काळातलं साहित्य हे प्रामाणिकपणे हजर झाल्याचं आपल्याला लक्षात येईल. म्हणजे हा आक्षेप सहन करून सुद्धा याही अर्थानं आपल्याला इंग्रजांच्या आगमनानंतर सुद्धा साहित्य हे कशा पद्धतीनं तत्वज्ञानाला आपल्या सोबत घेऊन वावरत होतं ही गोष्ट सहज पद्धतीनं लक्षात येत असल्याचं कळेल आपल्याला. इतकंच नाही तर या काळातल्या साहित्यामध्ये भौतिकवाद, अस्तित्ववाद, वास्तववाद, स्वच्छंदतावाद अशा वेगवेगळ्या वादांचा हळूहळू प्रभाव पडत गेल्याचा आपल्या लक्षात येईल आणि या प्रभावातूनच खऱ्या अर्थानं हे साहित्य आविष्कृत होत गेलं. हा एक आढावा लक्षात घेतला की कांटचा एक विचार सहज पद्धतीने आपल्या डोळ्यासमोर येतो. तो विचार काय आहे? कांटनं मानवी इतिहासाचे तीन महत्वाचे टप्पे सांगितलेले आहेत. पहिल्या टप्प्याबद्दल तो म्हणतो की देवदेवतांचे संदर्भ असणारा काल्पनिक विचारांचा टप्पा, दुसरा आध्यात्मिक विश्वाची पराभौतिक चिकित्सा करणारा टप्पा आणि तिसरा भौतिक चिकित्सा करणारा टप्पा. आता या तीन टप्प्यांच्या आधारावर जर आपण भारतीय इतिहास किंवा साहित्य इतिहास अभ्यासला तर आपल्या लक्षात येतं की सुरुवातीच्या काळातलं साहित्य जे होतं ते बऱ्याच अंशी बऱ्याच प्रमाणामध्ये सुरुवातीच्या दोन टप्प्यांवरचं होतं. म्हणजे मध्यकालीन कालखंडातलं साहित्य हे देवदेवतांची चिकित्सा करणारं साहित्य होतं. म्हणजे ईश्वर, पाप पुण्य, स्वर्ग नरक, अलौकिकता या सगळ्या गोष्टींचा आविष्कार अगदी काल्पनिक पद्धतीनं आणि त्या स्पष्ट करण्यासाठी विविध तर्क देणं, वेगवेगळ्या बुद्धिवादी कसोट्या वापरणं याच्यामध्ये साहित्य म्हणजे साहित्य गुंतून असल्याचं आपल्या लक्षात येईल. नंतरच्या काळामध्ये याच तत्वांची चिकित्सा करण्याचा कालखंड जो कांटनं दुसऱ्या टप्प्यामध्ये उल्लेखलेला आहे त्याच्यामध्ये आपण इंग्रजांच्या आगमनानंतरचा कालखंड म्हणू शकतो की या जुन्या तत्वज्ञानाची एक नवी फेरमांडणी करण्याचा प्रयत्न या काळामध्ये झाला. म्हणजे विका राजवाड्यांचं लेखन असेल किंवा आपण बघायला गेलो मगो रानडेंचं, महादेव गोविंद रानड्यांचं लेखन असेल, उदारमतवादी म्हणून मार्क्सवादी प्रभावातून आल्या गंबा सरदारांचं लेखन असेल, अलीकडच्या काळामध्ये सदानंद मोरे असतील, या सगळ्या लेखकांचं जर आपण लेखन तपासलं तर आपल्या लक्षात येईल की तो जुना अनुबंध ती मध्ययुगीन साहित्याची चिकित्सा आजच्या काळाच्या कसोट्यांवर करण्याचा प्रयत्न सुद्धा अलीकडच्या काळामध्ये सुद्धा होत गेल्याचं दिसतं. आणि तिसरा जो टप्पा कान सांगतो की भौतिक तत्वज्ञानाचा किंवा भौतिक विज्ञानाची सांगड पकडून त्या पद्धतीने वाटचाल करण्याचा टप्पा, तर या तिन्ही टप्प्यांमधून मराठी साहित्य सुद्धा वावरल्याचं आपल्या लक्षात येईल. हा टप्पा सारखा आपण डोळ्यासमोर ठेवून सुद्धा तत्वज्ञानाचा हा अनुबंध तपासून बघू शकतो. नंतर आपण पुन्हा पुढे 1920 नंतर तर आपल्याला गांधीवादाचा स्पष्ट प्रभाव जाणवतो. त्याच्या आधी केशवसुतांची कविता आहे, बालकवींची कविता, रेव्हरंड टिळकांची कविता, किंवा याच कालखंडामध्ये गोविंदाग्रज वगैरेंची कविताही आपण तपासली तर त्याच्यावरती सुद्धा त्या आधीच्या तत्वज्ञानाचा प्रभाव दिसतो. 1920 नंतर आपण गांधीयुग मानतो. गांधीयुगानं तर साहित्यावरती मोठी पकड बराच काळ आपली ठेवलेली लक्षात येते. म्हणजे विस खांडेकरांचं साहित्य असेल, विनोबा भाव्यांचं साहित्य असेल, साने गुरुजींचं साहित्य असेल, हे काही मोजकी नावं आपण गांधीवादाच्या प्रभावातली घेत असलो तरी ना गांधीजीच्या तत्वज्ञानामधली जी महत्वाची सूत्र होती की खेड्यांकडे चला, अहिंसात्मक मार्गानं साहित्य म्हणजे शासनाला प्रतिकार करा, सत्याग्रहाचा मार्गाचा अवलंब करा, अहिंसेचं आचरण करा, साधं जगा, या पद्धतीचं जे काही गांधीजींचं आचरण आणि तत्वज्ञान होतं त्याचाही प्रभाव मोठ्या प्रमाणामध्ये गांधीजींच्या काळातल्या साहित्यावरती 1920 नंतरच्या साहित्यावरती आपल्याला जाणवतो. त्याच काळामध्ये असलेला जहालगट सुद्धा होता, ज्याचे प्रतिनिधी म्हणून आपण जरी सावरकरांचा उल्लेख केला तर त्यांच्या जहालमतवादी तत्वांचाही प्रभाव या काळातल्या साहित्यांवरती होता. तर त्याही दृष्टीने आपण बघितलं तर लक्षात येतं की नंतर सुद्धा तत्वज्ञानाची सांगड साहित्याला सोडता आलेली नाही. गांधीवादांच्या प्रभावातून एक गोष्ट जी मराठी साहित्याला जाणवली ती गोष्ट ही होती की उपेक्षितांना जागा देणं, जो भाग दुर्लक्षिला जातो आहे तिकडं लक्ष देण्याची प्रेरणा ही गांधीजींच्या तत्वज्ञानाचं एक मूळ स्रोत होती असं आपण म्हणू, मूळ केंद्र होती असं आपण म्हणू. आणि याच भूमिकेतून खेड्याकडे चला याच्यातून ग्रामीण साहित्यिक उदयास आले, त्यांच्या लेखनाकडे वाचकांचा एक वर्ग वळला, अशाच उपेक्षित असलेल्या दलित लेखकांकडे वाचकांचा वर्ग वळला. इतकंच नाही तर ग्रामीण लेखक सुद्धा आपल्या खेड्याकडे वळले, उपेक्षित दलित लेखक सुद्धा आपल्या दलित उपेक्षित जीवनाकडे वळले, तो मांडण्यासाठी ते पुढे आले. आंबेडकरवादाचा प्रभाव या दृष्टीने खूप महत्वाचा ठरला हे आपण विसरून चालणार नाही.
त्याच्या पूर्वीच्या महात्मा फुल्यांनी जे काही लेखन केलेलं होतं, शाहू महाराजांच्या विचारांचा जो काही प्रभाव होता, शाहू फुले आंबेडकर या तिघांच्या एकसूत्रीपणातून एक विशिष्ट असं तत्वज्ञान समाजामध्ये बाहेर पडलं. आंबेडकरांचं बहुतांश लेखन हे इंग्रजीमध्ये असून सुद्धा मराठी वाङ्मयावर त्याचा खूप मोठा प्रभाव पडल्याचं आपल्या लक्षात येतं. म्हणजे काय तर उपेक्षितांकडे लक्ष जाणं हे महत्वाचं काम हे 1920 नंतर आपल्याकडं सुरू झालं. 1945 नंतर जी नवकविता सुरू झाली आपल्याकडं, त्या नवकवितेच्या अनुषंगाने सुद्धा आपल्याला हा विषय तपासून बघता येऊ शकतो. लघु नियतकालिकाची जी चळवळ आहे 1955 आसपास जी सुरू झाली, की त्या चळवळीचाही अभ्यास आपण या संदर्भामध्ये करू शकतो. म्हणजे लघु नियतकालिकांमध्ये अथर्व असेल, शब्द असेल, अबकडई असेल, फक्त, तापसी, येरू असो, भारूड वाचा, अशी काही जवळपास 100 लघु नियतकालिक पुढे आली. यांच्यामधून जी एक वैचारिक मांडणी केली गेली, त्याच्यामध्ये राजा ढाले, दीपू चित्री असतील, सतीश काळशेकर, चंद्रकांत खोत, नामदेव ढसाळ, भाऊ पाध्ये, मनोहर ओक, भालचंद्र निमाडे, श्याम मनोहर, वसंत आबाजी डहाके, विजय कारेकर, अनंत अहमदाबादकर, या सगळ्यांचं जे काही वैचारिक लेखन आहे ते तत्वज्ञान सुद्धा मांडण्याच्या दृष्टीनं साहित्य या काळात सरसावलं. नवसाहित्यावर या गोष्टींचा प्रभाव राहिला. आणि याच्यात एक महत्वाची जी गोष्ट घडली ती गोष्ट म्हणजे वेगवेगळ्या साहित्य चळवळींचा जन्म याच्यामधून झाल्याचं आपल्याला लक्षात येईल. अस्मितादर्श हा जो पहिला अंक निघाला त्याच्यातून दलित साहित्याला एक वेगळी प्रेरणा मिळाली. आंबेडकरांचा आंबेडकरवादही याच्या मुळाशी होता. फुल्यांचा फुलेवाद याच्या मुळाशी होता. तो प्रभाव सुद्धा मोठ्या प्रमाणामध्ये असल्याचं आपल्या लक्षात येईल. म्हणजे तो प्रभाव कसा, तर देशाला स्वातंत्र्य मिळाल्यानंतर सुद्धा आपल्या स्वातंत्र्यात कोणताही फरक पडला नाही, आपल्या जगण्यात कोणताही फरक पडलेला नाही याची जाणीव अनेकांना होऊ लागलेली. म्हणजे ग्रामीण लेखकांना ती जाणीव झाली. याच्या आधीचं जे काही लेखन आहे त्याच्यामध्ये जी ग्रामीणता व्यक्त झालेली आहे, म्हणजे ग पाटील किंवा गल ठोकळ यांचं जे काही त्या काळातलं ग्रामीण चित्रण करणारं लेखन होतं, किंवा जानपद गीतं जी रविकिरण मंडळाची गीतं होती त्याच्यामध्ये सुद्धा ग्रामीणता आलेली होती. परंतु त्याचा जो वेगळीपणा आहे, त्याच्यातला जो खोटेपणा आहे, तो मांडून असल असं ग्रामीण साहित्य लोकांपुढे आणलं गेलं पाहिजे या भूमिकेतून. मग ग्रामीण साहित्य चळवळ किंवा त्याच्या आधी निर्माण झालेली दलित साहित्य चळवळ असेल, याच्या आधीच्या काळामध्ये दलित जाणीवा आपल्या लेखनामधून व्यक्त होत होत्या. अण्णाभाऊ साठेंच्या साहित्यांमधून ती जाणीव बऱ्याच प्रमाणात व्यक्त झाली. तरी सुद्धा नंतरच्या काळामध्ये एक विशिष्ट असं तत्वज्ञान पुढे करून एक दलित साहित्य चळवळ पुढे आली. आणि या साहित्य चळवळीचा प्रभाव नंतरच्या साहित्यावर पडला आणि त्या चळवळीचं अनुकरण करणाऱ्या साहित्यांची निर्मिती झाली. म्हणजे हा एक खूप मोठा अनुबंध तत्वज्ञान आणि साहित्याचा दाखवता येईल 1960 नंतर, की तत्वज्ञान म्हणजे वैचारिक चळवळी आणि साहित्याच्या चळवळी या समांतर राहिल्याचं आपल्याला लक्षात येईल. म्हणजे तत्वज्ञान मांडणारे, वैचारिक भूमिका घेणारे ते सुद्धा लेखन करताना या काळामध्ये दिसतात. दलित साहित्यिकांचं बरंचसं नाव आपल्याला याच्यामध्ये घेता येईल. आणि त्याच वेळी लेखन करणारे ग्रामीण साहित्यिक असतील, म्हणजे गंगाधर म्हणजे आनंद यादव असतील किंवा वासुदेव मुलाटे असतील, नागनाथ कोत्तापल्ले असतील, हे एकाच वेळी ग्रामीण साहित्याची चळवळ पण सांभाळत होते आणि ग्रामीण साहित्याचा आविष्कार सुद्धा करत होते. तसंच बाकीच्या वाङ्मय प्रवाहाबद्दल पण म्हणता येईल. स्त्रीवादी साहित्याचं उदाहरण घेतलं तर सीमांध बुवाचं द सेकंड सेक्स मधलं जे काही एक विशिष्ट तत्वज्ञान मांडलं गेलेलं असेल, तर त्याच्यातून व्यक्त झालेलं जे काही तत्वज्ञान आहे त्या दृष्टीनं मग स्त्रीवादी साहित्य आलं. त्याच्यावरती पण सावित्रीबाई फुले, पंडित रमाबाई असतील यांचा एक विशिष्ट असा तत्वज्ञानाचा प्रभाव पडून स्त्रीवादी साहित्य पुढे आलं. तुमराम वगैरे आदिवासी साहित्यिकांच्या एका विशिष्टाच्या वैचारिक भूमिकेतून परत आंबेडकरवादाची साथ घेऊन आदिवासी साहित्य उदयाला आलं असेल. तर या दृष्टीनं 1960 नंतर सुद्धा आपल्याला तत्वज्ञान आणि साहित्य यांचा एक अनुबंध तपासून बघण्यासारखी बरीचशी परिस्थिती असल्याचं आपल्या लक्षात येईल. आणखी एक महत्वाचा विषय जो 1990 नंतर मानतो आपण, तो म्हणजे नवोदोत्तरी साहित्याचा. तर या साहित्यामध्ये सुद्धा तत्वज्ञान बाजूला राहिलं का, तर नाही. कारण या सगळ्यात वैचारिक चळवळी मागील तत्वज्ञानाचा एक कालबाह्यपणा म्हणू आपण, तो थोडासा लक्षात यायला लागला. ग्रामीण साहित्यिक प्रस्थापित व्हायला लागले, दलित लेखक प्रस्थापित व्हायला लागले. सगळ्यात उपेक्षित चळवळीचे जे प्रमुख लेखक होते किंवा धुरीण होते ते हळूहळू प्रस्थापित व्हायला लागले. आणि या चळवळीची म्हणजे हळूहळू या चळवळी क्षीण व्हायला लागल्या. त्यांचं तत्वज्ञानही त्या पद्धतीचं थोडस त्या प्रमाणामध्ये क्षीण व्हायला लागलं. आणि याच्यातून पुन्हा एक नवोदोत्तरी साहित्य आपल्या पुढे आलं, ज्याच्यावरती खाजगीकरण असेल, उदारीकरण असेल, जागतिकरण असेल, याचा एक मोठा प्रभाव आपल्याला नवोदोत्तरी साहित्यामध्ये तपासता येतो. आणि तो
संबंध अगदी आस्थागायत बघताय. याच्यातून आलेल्या वेगवेगळ्या संकल्पना असतील, म्हणजे अस्तित्ववाद आला, वास्तववाद आला, अतिवास्तववाद आला, संरचनावाद आला, उत्तर संरचनावाद आला, अशा सगळ्या संकल्पना जरी आपण उदाहरणं दाखल घेतल्या तरी आपल्याला हा साहित्य इतिहासाचा टप्पा हा तत्वज्ञानाशी कसा संबंधित आहे हे उलगडून दाखवता येईल. आणखी एक गोष्ट, या सगळ्या तत्वज्ञानाला, साहित्याच्या इतिहासाला डोळ्यासमोर ठेवून एक गोष्ट आपल्याला समांतर पद्धतीने मांडता येईल की जेव्हा जेव्हा साहित्यामध्ये काहीतरी घडामोडी घडल्या, साहित्यामध्ये उलथापालट झाली, तेव्हा साहित्यानं वेगळी वळण घेतली, कधी नवं स्वीकारलं, कधी जुनं नव्यानं स्वीकारलं, हे सगळं जे काही साहित्याच्या क्षेत्रामध्ये झालं ते घडण्यामाग त्याच काळी एक समांतरशी तत्वज्ञानाची प्रक्रिया घडत होती हे आपल्या लक्षात यायला पाहिजे. म्हणजे मध्ययुगीन काळातलं धार्मिक तत्वज्ञान, त्याच्यानंतर आलेलं भौतिक तत्वज्ञान, त्याच्यानंतर आलेला अस्तित्ववाद, त्याच्यानंतर आलेला वास्तववाद, त्याच्या आधीचा स्वच्छंदतावाद, नंतरच्या कालखंडामध्ये आलेला अतिवास्तववाद, या सगळ्या तत्वज्ञानाचा जसा जसा प्रवास होत गेला तसं तसं साहित्य सुद्धा बदलत गेलं. म्हणजे पाश्चात्य तत्वज्ञानातून आलेला मार्क्सवादाचा प्रभाव, तो सुद्धा साहित्यावरती बराच प्रभाव गाजवून गेला. इप्सेन वगैरे शेक्सपियरची नाटकं, त्याचा प्रभाव, त्यांच्या एका विशिष्ट तत्वज्ञानाचा प्रभाव, त्याचाही प्रभाव आपल्यावरती पडला. पाश्चात्यांमध्ये झालेल्या वेगवेगळ्या स्वातंत्र्याच्या चळवळी, त्याचाही प्रभाव पडला. दोन महायुद्ध घडली, त्या दोन महायुद्धातून एक वेगळं तत्वज्ञान जे समोर आलं, निराशावाद वगैरे असेल किंवा मानवी जीवनाचं क्षुद्रत्व असेल, जुन्याकडे जाण्याची एक प्रवृत्ती असेल, जुनं नव्यानं स्वीकारण्याची प्रवृत्ती असेल, तर हे सगळं जे घडत होतं ते म्हणजे साहित्याचं परिवर्तन हे बऱ्याचदा तत्वज्ञानाचं सुद्धा परिवर्तन असतं. आणि साहित्यातली स्थित्यंतर ही तत्वज्ञानाची स्थित्यंतर किंवा तत्वज्ञानाची स्थित्यंतर हीच खऱ्या अर्थानं साहित्याची स्थित्यंतर घडवून आणतात असंही आपल्याला म्हणता येईल. व्हाईस वर्स आपल्याला हे साहित्याच्या बाबतीत सुद्धा म्हणता येऊ शकतं. या पद्धतीने या दोन्ही तत्वज्ञानाच्या म्हणजे या दोन्ही ज्ञानशाखांचा परस्परांवरती प्रभाव हा राहिलेला आहे. आणखी एक महत्वाचा मुद्दा काही जो या अनुषंगानं मला मांडावासा वाटतो, ती गोष्ट म्हणजे या दोन्ही ज्ञानशाखांचं जे माध्यम आहे आणि या दोन्ही ज्ञानशाखांचा जो केंद्रीभूत विषय आहे तो विषय सुद्धा या दोघांमधली एक अद्वैतता, एकरूपता सिद्ध करत असतो. म्हणजे साहित्य आणि तत्वज्ञान या दोघांचं माध्यम काय, दोन्ही आविष्कृत कशातून होतात, तर भाषेच्या माध्यमातून. भाषेशिवाय दोघांनाही आकार लाभत नाही, व्यक्तता लाभत नाही, मग ते मौखिक स्वरूपातलं साहित्य असेल किंवा शब्दबद्ध स्वरूपातलं साहित्य असेल, तर ते तत्वज्ञानाचा प्रभाव त्याच्यावरती अनिवार्यपणे आपल्याला बघताच येतो. म्हणजे इंग्रजांच्या आगमनानंतर आपल्याकडे मुद्रण युगाला सुरुवात झाली आणि पहिलं जे पुस्तक आपल्याकडे छापलं गेलं ते बायबलच होतं. म्हणजे मुद्रित स्वरूपाचा ग्रंथ सुद्धा, साहित्य सुद्धा तत्वज्ञानात्मक सुद्धा. आणि या दृष्टीनं साहित्य जेव्हा जेव्हा आविष्कृत होतं तेव्हा ते भाषेच्याच रूपाने आविष्कृत होतं आणि तत्वज्ञान सुद्धा भाषेच्याच रूपाने आविष्कृत होतं, मग ते मौखिक स्वरूपात असेल किंवा शब्दबद्ध अशा ध्वनी स्वरूपातलं असेल. म्हणजे या दृष्टीनं सुद्धा आपण तपासणी करू शकतो. दुसरी एक महत्वाची गोष्ट म्हणजे दोघांचं केंद्र जर काय असेल तर माणूस. तत्वज्ञानानं कशाला केंद्रीभूत मानलं, तर माणसाला केंद्रीभूत मानलं. एक काळ असा होता की हे केंद्र थोडस सरकलं, म्हणजे धार्मिक तत्वज्ञानाच्या काळामध्ये धर्माचं केंद्र माणूस असण्याऐवजी देव हे मुख्य केंद्र झालं आणि मनुष्य दुय्यम झाला. आणि नंतरच्या काळामध्ये धर्म ही गोष्ट जेव्हा तत्वज्ञानानं बाजूला केली तेव्हा माणसाचं मुख्य स्थान पुन्हा एकदा तत्वज्ञानाच्या क्षेत्रामध्ये माणसाला प्राप्त झालं. तर या दृष्टीनं तत्वज्ञान हे माणूस केंद्रीय आहे आणि साहित्य हे सुद्धा माणूस केंद्रीय आहे, कारण दोघंही माणसाच्या जीवनाची, माणसाच्या कल्याणाचीच अपेक्षा करताना आपल्या लक्षात येते. म्हणजे पाश्चात्य तत्वज्ञानातली जी सुखवादाची परंपरा आहे ती सुखवादी परंपरा काय सांगते, म्हणजे बेंथम असतील, जेम्स मिल असतील, जॉन स्टुअर्ट मिल असतील, तर ही जी एक सुखवादी परंपरा पाश्चात्यांमध्ये आपल्याकडे जी दिसते ती काय करत होती, तर माणसाच्या जगण्याचं सुख, माणसाच्या जगण्याच्या सुखाला एक शास्त्रीय बैठक मिळवून देण्याचा प्रयत्न या काळामध्ये होत होता. म्हणजे याही विचारांना जुनी परंपरा होतीच, प्लेटो असतील, अरिस्टॉटल असतील, या सगळ्यांची परंपरा, सॉक्रेटिसची चा प्रभाव असेल, हा आदिच्यांचाही प्रभाव या सुखवादी परंपरेवरती होता. भारतीय तत्वज्ञानातलाही विचार केला तर सुखासंबंधीतली जी काही चर्चा भारतामध्ये सुद्धा झाली असेल, अलीकडे हरिअण्णांनी या तत्वज्ञानाला चांगल्या पद्धतीने मांडलं आहे, मेपूर यांनी सुद्धा आपल्या लेखनामधून पाश्चात्य तत्वज्ञान आणि भारतीय तत्वज्ञान यांचा तो सुखवादी अनुबंध म्हणा किंवा मानवी केंद्रीय अनुबंध आपण म्हणू तो मांडण्याचा प्रयत्न केलेला आहे.
तर या दोन्ही परंपरा माणसाला केंद्रीभूत ठरून वावरणाऱ्या आहेत, माणसासाठी झटणाऱ्या या दोन ज्ञानशाखा आहेत. साहित्यानं सुद्धा माणसाचंच कल्याण आहे. नामदेव ढसाळांची माणूस माणसं नावाची कविता ही किती विद्रोही वाटत असली तरी शेवटी एक तीळ सर्वांनी करवंडून खावा हीच उदात्त मानवता त्याच्यातून व्यक्त होत असताना दिसते. म्हणजे साहित्य सुद्धा एक उदात्त मानवी आदर्श, एक मानवी नैतिकता मांडण्याचाच प्रयत्न खऱ्या अर्थानं करत असत. तत्वज्ञानाचं सुद्धा या हेच कार्य एका अर्थानं असतं. आणि म्हणून या दोन्ही ज्ञानशाखांचं जे केंद्रीभूत असलेलं तत्व माणूस याही अनुषंगानं आपल्याला या दोघांमधला अनुबंध तपासून बघता येऊ शकतो. आणखी एक महत्वाची गोष्ट म्हणजे साहित्य असो किंवा तत्वज्ञान असो याची मांडणी करणारा हा सुद्धा एक माणूसच असतो. साहित्याची निर्मिती असो किंवा तत्वज्ञानाची निर्मिती ही माणसाशिवाय तर होत नाही. आणि माणूस म्हटला की त्याला स्वतःच असं एक तत्वज्ञान असतच असतं. मला कोणतंच तत्वज्ञान नाही असं मांडणं हे थोडस विचित्रपणाचं आणि वेगळेपणाचं. म्हणजे या संदर्भामध्ये मार्क्सचे शिष्य असलेले अनुयायी असलेले एंगल्स यांचं एक विधान मला खूप महत्वाचं वाटतं की ते म्हणतात की जे तत्वज्ञ किंवा लेखक कुणाचंच अनुकरण करत नाही ते चुकीच्या म्हणजे कुणाच तत्वज्ञानाचं अनुकरण करत नाही ते चुकीच्या तत्वज्ञानाचं अनुकरण करतात. तर या दृष्टीनं सुद्धा लेखक जे काही मांडतो ते साहित्य सुद्धा एक प्रकारचं तत्वज्ञान असतं. माझा वेळ तसा संपलेला आहे. एक दोन मिनिटांमध्ये मी माझा उपसंहार करतो. फक्त आता उरलेले मुद्दे फक्त मांडून मी पुढे जाणार आहे. सौंदर्यशास्त्र जे काम करतं म्हणजे कलावादी असेल किंवा जीवनवादी असेल किंवा राभा पाटणकरांनी मांडलेला द्विध्रुवात्मकतेचा सिद्धांत असेल त्याही अनुषंगानं आपण तत्वज्ञान आणि साहित्य यांचा अनुबंध बघू शकतो. किंवा साहित्याचे तत्वज्ञान अशी एक वेगळी संकल्पना सुद्धा आहे, त्याच्यावर सुद्धा विशेष चर्चा करता येण्यासारखी आहे. पण साहित्याचे तत्वज्ञान नावाचं विना ढवळेंचं पुस्तक वाचकांनी आवर्जून वाचावं, त्याच्यातून सुद्धा आपले बरेचसे प्रश्न सुटू शकतात. याशिवाय साहित्याच्या अभ्यासामध्ये ज्या वेगवेगळ्या संकल्पना वापरल्या जातात, साहित्य समीक्षेच्या संकल्पना वापरल्या जातात, साहित्य अभ्यासाच्या ज्या वेगवेगळ्या पद्धती आहेत, या सगळ्यांनाच तत्वज्ञानाची बैठक ही असावीच लागते. त्याच्याशिवाय या कोणत्याही साहित्यातल्या संबंधित साहित्याच्या संबंधित असलेल्या संकल्पनांचं स्पष्टीकरण होत नाही, त्यांचं आविष्करण होत नाही. याही दृष्टीनं साहित्य आणि तत्वज्ञान यांचा पर्याय अशा पद्धतीचा संबंध आहे. मी इथं माझं बोलणं थांबवतो कारण संयोजकांनी मला 40 मिनिटाचा अवधी दिलेला होता, तरी 2 मिनिट जास्त अवधी मी घेतला. तर या अनुषंगानं साहित्य आणि तत्वज्ञान यांचा अतिशय अनिवार्य अपरिहार्य असा सुरुवातीपासून आतापर्यंतचा संबंध राहिलेला आहे. या दोघांना एकमेकांपासून कधी वेगळंही करता येणार नाही अशा पद्धतीचा हा विषय मांडण्याची संधी मला संयोजकांनी दिली, याबद्दल त्यांचे आभार मानू. मी माझं चिंतन इथं थांबवतो. धन्यवाद. धन्यवाद भोसले सर. जर प्राध्यापकांना, सहभागी प्राध्यापकांना, विद्यार्थ्यांना, संशोधकांना काही प्रश्न विचारायचे असतील भोसले सरांना, तर त्यांनी युट्यूबच्या चॅट बॉक्स मध्ये आपले प्रश्न विचारावेत. मी प्रातिनिधिक 2 प्रश्न प्राध्यापक ज्ञानेश्वर सरांना विचारणार आहे. या व्याख्यानाच्या संदर्भात काही प्रश्न असतील सहभागी प्राध्यापकांचे, विद्यार्थ्यांचे, संशोधकांचे, तर त्यांनी आपल्या युट्यूबच्या चॅट बॉक्स मध्ये ते विचारावेत. सर काही क्वेश्चन आलेले नाहीत सर काही. ठीक आहे, कोणत्याही प्रकारचे प्रश्न कोणीही विचारलेले नाहीये. तर मी आभार प्रदर्शन करण्यासाठी या ठिकाणी उपस्थित आहे. मराठी विषयाच्या अंतर्गत साहित्य आणि तत्वज्ञान एक अनुबंध या विषयावर अत्यंत ज्ञानवर्धक, मार्मिक, विवेचक असं चिंतन प्राध्यापक ज्ञानेश्वर भोसले यांनी मांडलं, त्याबद्दल इस्माईल युसुफ महाविद्यालय, इस्माईल युसुफ महाविद्यालयातील मराठी विभाग या सर्वांतर्फे मी प्राध्यापक ज्ञानेश्वर भोसले यांचे आभार व्यक्त करतो. याशिवाय या वेबिनारच्या आयोजनासाठी ज्या प्राध्यापकांनी अत्यंत कुशलपणे आंतरिक बाजू सांभाळली अशा सर्व प्राध्यापकांचं मी या ठिकाणी आभार व्यक्त करतो. आणि हे सत्र संपन्न झालं असे घोषित करतो. धन्यवाद. पुढील सत्र
ठीक दुपारी ठीक अडीच वाजता सुरू होणार आहे आणि या सत्राच्या संदर्भातली ती जी तांत्रिक माहिती आहे युट्यूब लिंक आहे ती तुम्हाला टेलिग्राफ ग्रुपमध्ये पुरवली जाईल. तर ती त्या लिंकच्या द्वारे तुम्ही पुढील सत्राला अडीच वाजता उपस्थित राहू शकता. धन्यवाद.